सर जो एथिक्स क्लास होची ना आमर वो सर करुछंती तो तांको मैं नोट्स कथा कहितलु सी कहिले कि जो ऑफलाइन रे जो क्लासेस होची से सेही डिटेक्ट करचंती तो कहिले कि आपण आपण को कहया पई नहले जाको भी कहया पई से नोट्स गुडा को माने पठेइबे हाँ मुँह दे आमे देवी तांको ग्रुप ग्रुप रे तुमको से नोट्स रा पीडीएफ गुड़ाक सब शेयर कराइज सार क्लास करूँ सब नोट्स गुड़ाक मुँह स्कैन करके ग्रुप रे दे देवी। ओके सर मैंने गोटे क्वेश्चन पचारे सर पूछा सर एक्चुअली मुझे स्टेट बैंक रे जॉब करे तो से हाईकोर्ट ए सर मागिचे वेदर यू आर ए गवर्नमेंट सर्वेंट और नॉट से जो तो पीएससी उठा तो कोई मुझे नो मारिली सर किसी प्रॉब्लम हो କିଛି ନାହିଁ ଦେଖେଇବ ତମେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ରେ କାମ କରୁନ ବୋଲି କହିବ କ'ଣ କ'ଣ ହେଇଯିବ କିଛି ନାହିଁ ଆଚ୍ଛା ତମର ଯେମାନେ ବିଲକୁଲ କାମ କରୁନାହାନ୍ତି ତାଙ୍କର କ'ଣ ମାନେ କହିବନି ମୁଁ କାମ କରୁନି ବୋଲି। ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ଗୁଡ୍ ଇଭିନିଂ ସାର୍ ସାର୍ ଯୋଉ ୟୁଟ୍ୟୁବ ହ୍ୟାଲୋ ସାର୍ ଯୋଉ ମକ୍ ଟେଷ୍ଟ 5 ଆଉ 6 ଅଛି ସେଥିରେ ତ ଆଟେମ୍ପ୍ଟ 1 ହିଁ ଅଛି ସେଟା ଆଉ ଥରେ ହିଁ ଦେଇପାରିବ ନାଇଁ ନାଇଁ ଏସବୁ ବଢ଼ା ଯିବ ଏଟା 20 ଥର ଲାଗେ ଏଟା ମାନେ ରିଅଲ ଟାଇମରେ କରା ହେଇଯାଇଛି ସେଇଟା ସେଥିପାଇଁ ତ ବଢ଼େଇ ଦିଆଯିବ ସବୁ ଗୁଡ଼ାକ ଓରିଡ଼ ହୁଅ ନା ଯେତେ ଥର ଚାହିଁବ ଦେଇପାରିବ ସବୁ ଗୁଡ଼ାକ। ଓକେ ସୋ ଲେଟ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ତମର ଆମେ ଯେଉଁ ପଢ଼ିଥିଲେ ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନ ପଢ଼ିଥିଲେ କ'ଣ କ'ଣ ଆମର ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନ ଉପରେ ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ ଗୋଟେ ମିନିଟ୍ ମୁଁ ଖାଲି ଟିକେ ସେୟାର ଇଏ କରିଦିଏ ରେକର୍ଡିଂଟା। ଓକେ ଦେଖ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ ଏଇଆ କରିଥିଲେ ଯେ ଯେ ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନ ଯେଉଁ ଆମର ରହିଲା ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନ ଗୋଟେ କନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନାଲ ବଡ଼ି ଗୋଟେ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ବଡ଼ି ଫ୍ରି ଆଣ୍ଡ ଫେୟାର ଇଲେକ୍ସନ୍ କରୁଛି କାହାର କାହାର ଇଲେକ୍ସନ୍ କରୁଛି ନା ଆମର ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟଙ୍କର ଇଲେକ୍ସନ୍ ହେଲା ଭାଇସ୍ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟଙ୍କର ଇଲେକ୍ସନ୍ ହେଲା ଯେତକ ଏମଏଲଏ ଏମପି ଆଉ ଆମର ଯେଉଁ ୟୁନିଅନ୍ ଟେରିଟୋରି ଯେଉଁଠି ଆମର ଲେଜିସ୍ଲେଚର୍ ଅଛି ଯେମିତିକି ଆମର ଦିଲ୍ଲୀ ପଣ୍ଡିଚେରୀ ଜାମ୍ମୁ ଆଣ୍ଡ କାଶ୍ମୀର ତାର ଇଲେକ୍ସନ୍ ତ ଏଇସବୁର ଇଲେକ୍ସନ୍ କିଏ କରୁଥାଏ ନା ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନ୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ। ଆଉ ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନ୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ କେତେ ନମ୍ବର ଆର୍ଟିକଲ୍ ଆମେ କହିଲେ 324। ଓକେ ତ ଟୋଟାଲ୍ କେତେ ଜଣ ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନର୍ ଥାନ୍ତି 3 ଜଣ ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନର୍ ଥାନ୍ତି ଜଣେ ଆମର ଚିଫ୍ ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନର୍ ଅଦର ଆମର 2 ଜଣ ଆମର ଅଦର ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନର୍। ଆମେ ତାପରେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିଥିଲେ ଯେ ଏମାନଙ୍କୁ ଆପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ କିଏ ଦିଅନ୍ତି ନା ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଆପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ ଦିଅନ୍ତି ତାପରେ ଯେ ଚିଫ୍ ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନର୍କୁ ବାହାର କରିବାକୁ ହେଲେ କ'ଣ ପ୍ରୋସିଜିଅର୍ ନା ଲାଇକ୍ ଏ ଜଜ୍ ଅଫ୍ ଦ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ ତ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟର ଜଜ୍କୁ ବାହାର କରିବାକୁ ଯେଉଁ କ୍ରାଇଟେରିଆ ତ ସେମ୍ କ୍ରାଇଟେରିଆ। ଓକେ ତ ଜଜ୍ ଅଫ୍ ଦ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ ଯେଉଁ ଭଳିଆ ତ ସେଇଭଳିଆ ଆମର ତାଙ୍କୁ ରିମୁଭ୍ କରାଯାଏ। ତାପରେ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିଥିଲେ ଯେ ଯେ ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନ୍ ଯେଉଁ ରହିଲେ ତାଙ୍କର କାମ କ'ଣ ନା ତମର ପ୍ରଥମେ ହେଉଛି ସ୍ମୁଥଲି କଣ୍ଡକ୍ଟ କରିବେ ଇଲେକ୍ସନ୍ ଫ୍ରି ଆଣ୍ଡ ଫେୟାର ଇଲେକ୍ସନ୍ କଣ୍ଡକ୍ଟ କରିବେ। ତାପରେ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିଥିଲେ ଯେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିଥିଲେ ଯେ ଆମର କ'ଣ ନା ଯେଉଁ ପିରିୟଡ଼ିକାଲି ଅପଡ଼େଟ୍ କରିବେ ଆମର ଯେଉଁ ଇଲେକ୍ଟୋରାଲ ରୋଲ୍ଟାକୁ ମଡ଼େଲ କୋଡ଼୍ ଅଫ୍ କଣ୍ଡକ୍ଟକୁ ଇସ୍ୟୁ କରିବେ ଯେଉଁ ଦିନ ଆମର ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଆସିବ ତା'ର ମଡ଼େଲ କୋଡ଼୍ ଅଫ୍ କଣ୍ଡକ୍ଟକୁ ଆମର ଇସ୍ୟୁ କରିବେ। ଆଣ୍ଡ ପ୍ଲସ୍ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିଥିଲେ ଯେ ଇଭିନ୍ ଇଫ୍ ଆମର ଯେଉଁ ଗଭର୍ଣ୍ଣରଙ୍କୁ ରେକମେଣ୍ଡ କରିବେ ଯେତେବେଳେ କାହାକୁ ଡିସ୍କ୍ୱାଲିଫାଏ କରିବାର ଅଛି ସିମିଲାରଲି ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟକୁ ଆମର ଯେଉଁ ରେକମେଣ୍ଡ କରିବେ ସେ ଏମପି କାହାକୁ ଡିସ୍କ୍ୱାଲିଫାଏ କରିବେ ତ ଏଇସବୁ ଗୁଡ଼ାକ ଆମେ ଲାଷ୍ଟ କ୍ଲାସ୍ରେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିଥିଲେ। ଠିକ ଅଛି ଏଇଟା କ'ଣ ହେଉଛି। ଓକେ ତ ଏଇଟା ବୁଝିପାରିଲ ତ ଆମେ ଯେଉଁଟା ଲାଷ୍ଟ କ୍ଲାସ୍ରେ ପଢ଼ିଥିଲେ। ଓକେ ତ ଲେଟ୍ ସି ଆମେ ଆଉ ଯେଉଁ କନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନାଲ ବଡି ଗୁଡ଼ାକ ଅଛି ସେଗୁଡ଼ାକ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ମୋ ସ୍କ୍ରିନ୍ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଦେଖାଯାଉଛି? ୟେସ୍ ୟେସ୍ ସାର୍ ସାର୍ ୟେସ୍ ସାର୍ ସାର୍ ରେକର୍ଡିଂ ହଉନି ବୋଧେ ରେକର୍ଡିଂଟା କ'ଣ ପାଇଁ ହେଉନି ସେଇଟା ମୁଁ ଦେଖୁଛି। ଓକେ ଆମେ ହ୍ୟାଲୋ ସାର୍ ସାର୍ ଆପଣ ଗୋଟେ କହିଥିଲେ ମଙ୍ଗଳବାରକୁ ହୋମ୍ ସାଇନ୍ସ ଅପସନାଲ କ୍ଲାସ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହବ ହଁ ହୋମ୍ ସାଇନ୍ସ ଅପସନାଲ କ୍ଲାସ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହବ।
କହିବି ତମକୁ। ଓକେ ସାର୍, ମନ୍ଡେ ଟାଇମ୍ଟା ବି ଦେବା ପାଇଁ କି ଟିକେ କନଫ୍ୟୁଜନ୍ ହେଉଛି। ହଁ ନାଇଁ ଦେଇଦେବେ ଯେ ସାର୍ଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ସମସ୍ତଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ ଯେଉଁ ଟାଇମିଂ ଟେବୁଲ୍ଟା ଆଜି ଆମେ କରୁଥିଲୁ କି ଆଉ ଜଣେ ଆଉ ଦୁଇ ଜଣ ଫାକଲ୍ଟିଙ୍କର ସବୁ ଟାଇମିଂଟା ସମସ୍ତଙ୍କ ମ୍ୟାଚ୍ କରିକି ଅପ୍ସନାଲ୍ ବି ଟାଇମିଂ ରହୁଛି ତ ଏମିତି ରହିବନି ଯେଉଁଟାକି ଅପ୍ସନାଲ୍ ଓଭରଲାପ୍ ଯେମିତି ନ ହେବ ପ୍ଲସ୍ ଆମର ଯେଉଁ ଟାଇମ୍ ଟେବୁଲ୍ଟା ସବୁ ସାର୍ଙ୍କର ରହିବ ଯେମିତି ତ ସେଇ ଟାଇମ୍ ଟେବୁଲ୍ଟା ମୁଁ ଆଜି ଫିନିଶ୍ କରିକି ଦେଉଛି। ଓକେ ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଲାଗୁଛି ବଟ୍ ମ୍ୟାଚ୍ ଏଟା ମୁଁ ଆଜି କରିକି ଦେଇଦେବି ତୁମକୁ। ଓକେ ସୋସିଓଲୋଜି କେବେ ହଉ କହିବି କହିବି ରେକର୍ଡିଂ ଅପସନ୍ ଓକେ ଠିକ୍ ଅଛି। ରେକର୍ଡିଂ ପାଇଁ ଓରିଡ଼ ହୁଅ ନା ମୁଁ ରେକର୍ଡିଂ କରିଛି ଅପଲୋଡ଼ କରିଦେବି। ଓକେ ପର୍ସନାଲି କରିଛି। ଓକେ ଆମର ଯେଉଁ ରହିଲା ଆମର ଗୋଟେ କନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନାଲ୍ ବଡି ଆମେ ପଢ଼ୁଥିଲେ ତ ଦୁଇଟା ଛୋଟ ଛୋଟ ଟପିକ୍ ମୁଁ କରୁଛି। ଓକେ ଗୋଟେ ହେଲା ଆମର ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ଆମର ଆଡ଼ଭୋକେଟ୍ ଜେନେରାଲ୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ। ଆମେ ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଉପରେ ଆମେ ଫାଷ୍ଟ ପଢ଼ିବା। ଓକେ ଏଇ ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଯେଉଁଟାକି ଆମର ହେଉଛି କ'ଣ ନା ଆମେ ଆଙ୍କୁ କହୁଛେ ହାଇଏଷ୍ଟ ଲ ଅଫିସର ଅଫ୍ ଦ କଣ୍ଟ୍ରି। ହାଇଏଷ୍ଟ ଲ ଅଫିସର ଅଫ୍ ଦ କଣ୍ଟ୍ରି ହେଉଛନ୍ତି କିଏ ନା ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ୍। ତ ଆର୍ଟିକିଲ୍ ଆମର କେତେ ରହୁଛି ନା ଆର୍ଟିକିଲ୍ 76 76 ଆର୍ଟିକିଲ୍ ନମ୍ବର। ତ ଇଏ ହେଉଛନ୍ତି ହାଇଏଷ୍ଟ ଲ ଅଫିସର ଅଫ୍ ଦ କଣ୍ଟ୍ରି। ଓକେ ତ ଜଣେ ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ୍ ଆମର କ'ଣ କହିଲେ ନା ଯେମିତିକି ତୁମର ଜଣେ ହୋମ୍ ଡକ୍ଟର ନଥାଏ ତ ଯାହା ବି ଅସୁବିଧା ହୁଏ ତୁମେ କ'ଣ ସେ ଡକ୍ଟରକୁ କଲ୍ କର। ସିମିଲାର୍ଲି ତୁମର ଜଣେ ଇଏ ହେଉଛନ୍ତି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆର ଲ ଅଫିସର ମାନେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ କୌଣସି କେସ୍ରେ ସପୋଜ୍ ଯେଉଁ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରିବାର ଅଛି କୌଣସି କେସ୍ରେ ସପୋଜ୍ ଆମର ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଆମର ରେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆକୁ ଆମର ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ହେବାର ଅଛି ଯାଇକି କୋର୍ଟରେ ତ ତାଙ୍କ ତରଫରୁ ତ ଆମର ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ତରଫରୁ କିଏ ଯିବେ ନା ଏଇ ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ୍ ଯିବେ। ତ ସେଥିପାଇଁ ଏନିଥିଙ୍ଗ ରିଲେଟେଡ଼୍ ଟୁ ଆମର ଲ ରିଲେଟେଡ଼୍ କିଛି ଇସ୍ୟୁ ରହୁଛି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆର ତ ଇଏ ହେଉଛନ୍ତି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆର ହାଇଏଷ୍ଟ ଲ ଅଫିସର। ଓକେ ତ ଇଏ ହେଉଛନ୍ତି ହାଇଏଷ୍ଟ ଲ ଅଫିସର ଅଫ୍ ଦ କଣ୍ଟ୍ରି। ଆର୍ଟିକିଲ୍ 76 ହେଉଛି ଆମର ଆର୍ଟିକିଲ୍ ଦିଆଯାଇଛି ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ୍କୁ। ତ ଆମେ ଦେଖିବା ଏ ଯେଉଁ ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ୍ ରହିଲେ ତାଙ୍କୁ କିଏ ଆପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ ଦିଅନ୍ତି ନା ଆଙ୍କୁ ଆପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ ଦିଅନ୍ତି ଆମର ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ। ଓକେ ତ ଆଙ୍କୁ ଆପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ କିଏ ଦିଅନ୍ତି ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଆଉ ହି ସୁଡ଼ ବି ତାଙ୍କର କ'ଣ କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ ଥିବା ଦରକାର ଜଣେ ଆମର ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ୍ ହେବା ପାଇଁ ଲାଇକ୍ ଏ ଜଜ୍ ଅଫ୍ ଦ ସୁପ୍ରିମ୍ କୋର୍ଟ। ଯଦି ସୁପ୍ରିମ୍ କୋର୍ଟର ଜଜ୍ ହେବା ପାଇଁ ଯାହା ଯାହା କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ ତୁମର ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ୍ ହେବା ପାଇଁ ସେମ୍ କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ ଦରକାର। ତୁମର ବର୍ତ୍ତମାନ କଥା ଉଠୁଛି ଯେ ସୁପ୍ରିମ୍ କୋର୍ଟର ଜଜ୍ ହେବା ପାଇଁ କ'ଣ କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ ନା ତୁମେ ଜଣେ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ସିଟିଜେନ୍ ହୋଇଥିବ। ଓକେ ତା'ପରେ ତୁମର କ'ଣ ନା 5 ଇୟର୍ସ ଆଜ୍ ଏ ଜଜ୍ ହିସାବରେ। ଓକେ ଜଜ୍ ହିସାବରେ ତୁମେ କ'ଣ କରିଥିବ କାମ କରିଥିବ ଅର୍ ତୁମେ କ'ଣ ନା 10 ଇୟର୍ସ ଗୋଟେ ମାନେ ଏଇଟା ହାଇକୋର୍ଟରେ ଜଜ୍ ହିସାବରେ। ଓକେ 5 ଇୟର୍ସ ତୁମେ ହାଇକୋର୍ଟର ଜଜ୍ ହିସାବରେ କିମ୍ବା 10 ଇୟର୍ସ ତୁମେ କ'ଣ କରିଥିବ ନା ହାଇକୋର୍ଟରେ ଆଡ଼ଭୋକେଟ୍ ହିସାବରେ କାମ କରିଥିବ ଆଉ ଗୋଟେ ଏମିନେଣ୍ଟ ଜୁରିଷ୍ଟ ହେଇଥିବ। ଓକେ ଇନ୍ ଦ ନଲେଜ୍ ଅଫ୍ ଦ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ତ ଏମିନେଣ୍ଟ ଜୁରିଷ୍ଟ ହେଇଥିବ। ଓକେ ତ ଏତିକି ଯଦି ତୁମେ କହୁଛ ତାହେଲେ ତୁମେ କ'ଣ କହିବ ନା ୟୁ ଆର୍ ତୁମର ଫିଟ୍ ଫର୍ ଏ ସୁପ୍ରିମ୍ କୋର୍ଟର ଜଜ୍ ହେବା ପାଇଁ। ତେଣୁ ସୁପ୍ରିମ୍ କୋର୍ଟର ଜଜ୍ ହେବା ପାଇଁ ଯାହା କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ ସେମ୍ କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ ତୁମ ଦରକାର ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ୍ ହେବା ପାଇଁ। ଓକେ ତ କ'ଣ ସୁପ୍ରିମ୍ କୋର୍ଟର ଜଜ୍ ନା ହି ମଷ୍ଟ ବି ଏ ସିଟିଜେନ୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ହେଇଥିବେ ଆଣ୍ଡ ହି ମଷ୍ଟ ହାଭ୍ ବିନ୍ ଜଜ୍ ଅଫ୍ ସମ୍ ହାଇକୋର୍ଟ ଅର୍ ହାଇକୋର୍ଟ ଫର୍ 5 ଇୟର୍ସ ଅର୍ ଆଡ଼ଭୋକେଟ୍ ଫର୍ ସମ୍ ହାଇକୋର୍ଟ ଫର୍ 10 ଇୟର୍ସ। ଆଇଦର ତୁମେ ଜଜ୍ ହିସାବରେ ହାଇକୋର୍ଟରେ 5 ବର୍ଷ କାମ କରିଥିବ କିମ୍ବା 10 ବର୍ଷ ଆଡ଼ଭୋକେଟ୍ ହିସାବରେ କାମ କରିଥିବ ତାହେଲେ ତୁମେ ସୁପ୍ରିମ୍ କୋର୍ଟର ଜଜ୍ ହୋଇପାରିବ। ଇଣ୍ଡିଆର ସିଟିଜେନ୍ ହୋଇଥିବ 5 ବର୍ଷ ହାଇକୋର୍ଟରେ ଜଜ୍ ହିସାବରେ କାମ କରିଥିବ କିମ୍ବା 10 ବର୍ଷ ଆଡ଼ଭୋକେଟ୍ ହିସାବରେ କାମ କରିଥିବ ଆଉ ଏମିନେଣ୍ଟ ଜୁରିଷ୍ଟ ହୋଇଥିବ। ଓକେ ତାହେଲେ ତୁମେ ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ୍ ହୋଇପାରିବ ସୁପ୍ରିମ୍ କୋର୍ଟର ଜଜ୍ ହୋଇପାରିବ। ସେମ୍ ଥିଙ୍ଗ କ୍ରାଇଟେରିଆ ଦରକାର ତୁମର ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ୍ ହେବା ପାଇଁ। ତ ଆଙ୍କର ଯେଉଁ ଅଫିସ୍ ରହିଲା ତ ତାଙ୍କର ଯେମିତି ଆମର ଟେନ୍ୟୁର ଆମର ପଚରା ହେବ ଟେନ୍ୟୁର କେତେ ଜେନେରାଲି ତାଙ୍କର କିଛି ଫିକ୍ସଡ଼ ହେଇନି ଅଫିସର ଟର୍ମ 5 ବର୍ଷ କି 3 ବର୍ଷ ତ ସେମିତି କିଛି ଆମର ତାଙ୍କର
टर्मटा मोर फिक्स है फर्दर द कन्स्टिट्यूशन अल्सो डज नॉट कंटेन द प्रोसीजर आर ग्राउंड ऑफ हिज रिमूवल सी कौन करती ना प्लीजर ऑफ द प्रेसिडेंट प्लीजर ऑफ द प्रेसिडेंट माने कौन ना प्रेसिडेंट जितेबले चाहिबे तांकु रिमूव भी करिपरिबे ओके आम पढ़ी इलेक्शन कमिशन रे तुम्हें चीफ इलेक्शन कमिशनर इज नॉट होल्डिंग द ऑफिस ड्यूरिंग प्लीजर ऑफ द प्रेसिडेंट माने प्रेसिडेंट चाहिए इमीडिएटली बाहर करें ना प्रोसीजर अच्छी लाइक ए जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट जज केमी बाहर ना प्रूव मिसबिहेवियर हो कि इनकैपासीटी होस रिमूव करा जाए कि कौन हो तुम प्लीजर ऑफ द प्रेसिडेंट माने प्रेसिडेंट जो चाहिए रिमूव करें ओके कि सी रेजिग्नेशन भी देवे जदि निजे रेजिग्नेशन देवा चाहते तो रेजिग्नेशन क्या देवे ना रेजिग्नेशन आम प्रेसिडेंट को रेजिग्नेशन देदेव ओके तो यहाँ हूँ आम अटर्नी जनरल ओके तो तांकर जो सैलरी भी द रेमुनरेशन ऑफ एजी इज नॉट फिक्स्ड बाय द कॉन्स्टिट्यूशन सी से सैलरी पाती जोटा प्रेसिडेंट मे डिटरमाइन तो प्रेसिडेंट जोटा डिटरमाइन करेंगे सेम सैलरीटा से पाइबे ओके तो बुझिपार तो आम कौन जो मुझे कौन कहली जे आम जो अटर्नी जनरल रहिबे ओके तो जो अटर्नी जनरल आम रहिबे ही इज द हाईएस्ट लॉ ऑफिसर ऑफ द कंट्री तापर आम कहले जे अटर्नी जनरल सी कौन कहे ना तुम आर्टिकल 76 रे तंगा क्वालिफिकेशन हो ची जे ही शुड बी क्वालिफाइड टू ए जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट होता दरकार जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट माने कौन ना तुम आइदर 5 इयर्स जज हिसाब से कि 10 इयर्स आडभकेट हिसाब से हाईकोर्ट में काम करेंगे इंडिया सिटीजन होता है एमिनेंट जुरीस्ट होते तापर आपको किए अपॉइंटमेंट दिये प्रेसिडेंट अपॉइंटमेंट दिये रेजिग्नेशन दे प्रेसिडेंट को देवे आदि सीए आमर तुम प्लीजर ऑफ द प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट जिते चाहिए भी रिमूव करेंगे आमर एवं किए अटर्नी जनरल अच्छा एनि आईडिया कि मन अच्छे कह आर वेंकट रमन होटर्नी जनरल अच्छा ठीक अच्छे तो तापर आम देखिए ड्यूटी कौन जी कौन कर मानने मेन काम कौन ड्यूटी कौन ना तुम्हें फास्ट आज द चीफ लॉ ऑफिसर ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द ड्यूटी ऑफ एजी कौन आम ना टू एडवाइस टू गिव एडवाइस टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपॉन सच लीगल मैटर व्हिच आर रेफर टू हिम बाय प्रेसिडेंट सी जेहेतु गवर्नमेंट रो गोटे लॉ ऑफिसर तो जितेबले जो आमर आम कह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंट हबार अछि जो कोर्ट रे सपोज आमर सुप्रीम कोर्ट कहला जे तमे गवर्नमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को क्वेश्चन कला जे एई जो स्टेप्स ता तमे नेछो कोन पय नेछो यू शुड तमरा कोन करिया दरकार ना नोट माने वेरी तमे कोन करिया दरकार ना एठी तमे क्लैरिफाई करो जे कोन पय इभले स्टेप्स तमे नेछो तो सेति पय हमरा कोन हो जे ना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जतले मागिबो तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तरफ रु किए जिवे ना हमरा एई अटर्नी जनरल जिवे तो जेकोसी कोर्टे आम आटर्नी जेकोसी कोर्टे जदि आम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंट करार अच्छी तो अटर्नी जनरल आम कौन ना ये जाकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तरफ आम रिप्रेजेंट करते ओके सिमिलरली यदि प्रेसिडेंट अलग किसी कम दे कि तुम जाच गोटे आम पढ़ी अंडर आर्टिकल 143 143 कौन हुए ना जितेबाला ल रिलेटेड किसी डाउट रहे तो से आमर प्रेसिडेंट कौन करती आम सुप्रीम कोर्ट रे एडवाइस मागंती तो से सुप्रीम कोर्ट रे जो एडवाइस मागंती सुप्रीम कोर्ट पाखक किए जाते ना सुप्रीम कोर्ट पाखक आम अटर्नी जनरल जिबे ओके प्रेसिडेंट कर रिक्वेस्ट नहीं कि ओके तो से आम कौन कहे ना तर आम कहे ओके समस्त टाइम जॉइन कर मत बार बार ओके तो ठीक अच्छे तो आम कौन कहले ना टू गिव एडवाइस टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपन सच लीगल मैटर व्हिच आर रेफर्ड टू हिम बाय प्रेसिडेंट किंबा टू परफॉर्म सच अदर ड्यूटी ऑफ द लीगल कैरेक्टर असाइन टू हिम बाय प्रेसिडेंट टू डिस्चार्ज द फंक्शन कन्फर्ड ऑन हिम बाय द कॉन्स्टिट्यूशन और एनी अदर लॉ तुम जब देख से कौन करती ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन ऑल केसेस इन द सुप्रीम कोर्ट इन ह्विज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज कंसर्न जितेबाला सुप्रीम कोर्ट रे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंट करार अच्छी कि गोटे केस किए सपोज आम कह
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अगेंस्ट रे किए केस कर तो से केस रे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तरफ रु किए जिवे ना हमरो ए अटॉर्नी जनरल जानते तो एथिरे हमरा कोन करा जाए ना इवन इफ हमरा टू रिप्रेजेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन एनी रेफरेंस मेड बाय द प्रेसिडेंट टू द सुप्रीम कोर्ट अंडर आर्टिकल 143 रे जो आमे कहले एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट तो जेतेबेले प्रेसिडेंट लॉ रिलेटेड किसी डाउट रहुचे आ तांकु आमर कौन करिवार अछि ना एडवाइस नबार अछि सुप्रीम कोर्ट रो तो एटा को की हमर रिप्रेजेंट करंती ना सुप्रीम कोर्ट रे एटा को रिप्रेजेंट जो सुप्रीम कोर्ट पाखु नै के जानती की ना हमर अटॉर्नी जनरल ओके तो सिमिलरली टू अपीयर इन एनी हाई कोर्ट इन एनी केस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज ए कंसर्न तुम सुप्रीम कोर्ट रे हो कि हाई कोर्ट रे हो जिते गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंट करार अच्छे अटॉर्नी जनरल करवा जिते बार प्रेसिडेंट किसी एडवाइस मागती सुप्रीम कोर्ट को से केस रे भी ये सुप्रीम कोर्ट पाख को प्रेसिडेंट कर रिक्वेस्ट नहीं कि जाते आर जेहेतु ही इज द हाइएस्ट लॉ ऑफिसर ऑफ द कंट्री He has the right to audience in all court in the territory of India. तो इंडिया रा भीतर जितेक टेरिटोरी जितेक हमर कोर्ट रहिला सुप्रीम कोर्ट हो हाई कोर्ट रहो जहाँ भी कोर्ट रहिला सेठी से विदाउट एनी परमिशन ने जाई कि बसी परिबे माने पार्टिसिपेट करि परिबे देखि परिबे ओके सो राइट ऑफ ऑडियंस इन ऑल कोर्ट इन द टेरिटोरी ऑफ द इंडिया आउ कौन ना मोस्ट इम्पोर्टेंट ही हैज द राइट टू स्पीक एंड टेक पार्ट इन द प्रोसीडिंग इन द बोथ हाउस ऑफ द पार्लियामेंट एट देयर जॉइंट सिटिंग और एनी कमिटी ऑफ द पार्लियामेंट ऑफ व्हिच ही मे बी नेम्ड एज ए मेंबर विदाउट वोटिंग राइट वेरी वेरी इम्पोर्टेंट मन रखिबो तो तांकर जणे पार्लियामेंट रे जहाँ भी प्रोसीडिंग होची तो सी चाहिले जाई कि हमरा टेक पार्ट करि परिबे डिस्कशन डिबेट रे भाग नै परिबे सी हमर कौनसी कमिटी जो पार्लियामेंट रो जो कमिटी अच्छी कौन सी कमिटी रा मेंबर रही परिवे किंतु गोटे इम्पोर्टेंट पॉइंट हूँ विदाउट वोटिंग राइट एटा मन रखिबो परीक्षा पड़ा ही कैन स्पीक इन द लोकसभा राज्यसभा ही कैन टेक पार्ट इन द डिस्कशन डिबेट प्रोसीडिंग कौन सी कमिटी मेंबर रहिबे किंतु विदाउट राइट टू वोट वोटिंग राइट तंकर रहिबनी इवन इफ तुम प्राइम मिनिस्टर जदि राज्यसभा रे रहउछ तुम लोकसभा रे वोट दे परिबनी तुम जो हाउस रो मेंबर से हाउस रे तुम वोट दे पार तुम जब लोकसभा रे मेंबर तुम लोकसभा रे वोट दे पार जदि तुम राज्यसभा रे मेंबर केवल राज्यसभा रे तुम मेंबर दे पार तो बोथ आमर तुम जदि से हाउस रो मेंबर नुहे तुम से वोट दे पार ना तो आमर जो आम कहे अटॉर्नी जनरल आम जो रही अटॉर्नी जनरल ही कैन स्पीक ही कैन टेक पार्ट इन द प्रोसीडिंग ऑफ द हाउस ही कैन बी ए मेंबर ऑफ आइदर हाउस ऑफ द पार्लियामेंट किंतु तांकर वोटिंग राउट राइट आमर रहनी ओके तेणु गोटे आमर गोटे कैबिनेट जोटा आम कह गए पार्लियामेंट रोटे मेंबर जहाँ प्रिभिलेज अच्छी तांकु ही एंजॉय ऑल द प्रिभिलेज आउ कौन ना इम्युनिटीज दैट आर अवेलेबल टू द मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ओके तापर आउ लिमिटेशन कौन ना जेहेतु से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रो गोटे ऑफिसर ही शुड नॉट टेल अगेंस्ट आमर कौन ना एथिक्स हूँ से तुम्हें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पे काम करुछ यू शुड नॉट एडवाइस और होल्ड ए ब्रीफ अगेंस्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तुम्हें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को डिफेंड कर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हाईएस्ट लॉ ऑफिसर लॉयर तुम्हें इंडिया को जो भी इंडिया विपद में पड़े कि इंडिया अगेंस्ट किसी केस आसूँ यू हाव टू प्रेजेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन दैट कोर्ट रे जाकि तुम्हें प्रेजेंट कर इंडिया को डिफेंड कर रादर दैन तुम इंडिया अगेंस्ट किसी कह सो ही शुड नॉट एडवाइस और होल्ड एनी ब्रीफ अगेंस्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सेकेंड है ही शुड नॉट एडवाइस और होल्ड ए ब्रीफ इन केस ऑफ इन व्हिच ही इज कॉल्ड अपन टू एडवाइस और अपीयर फॉर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओके तो तापरे तुमर कौन ना ही शुड नॉट डिफेंड एनी अक्यूज पर्सन इन क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन विदाउट द परमिशन तुम्हें कौन सी लोकपाई क्रिमिनाल केस लड़ी पार नहीं विदाउट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रो परमिशन रे तुम्हें करपर कि तुम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रो परमिशन नब तो परमिशन नाला पर तुम कौन कर ना तुम पार्टिसिपेट कर ओके सो ही शुड नॉट एक्सेप्ट एनी अपॉइंटमेंट एज ए डायरेक्टर ऑफ एनी कंपनी और कॉर्पोरेशन विदाउट द परमिशन ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इवन इफ तुम हाईएस्ट लॉ ऑफिसर ऑफ द कंट्री हो गला तुमको बहुत ऑफर आसो कि आम कंपनी डायरेक्टर हो जाओ कि आम बोर्ड ऑफ जो कंपनी तुम एज ए मेंबर हो जाओ तेणु यू शुड नॉट एक्सेप्ट एनी ऑफर विदाउट आम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओके
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रो बिना परमिशन रे तमे कौनसी ऑफर एक्सेप्ट करिवो नाही ओके तो एटा होची हाउएवर माने अटॉर्नी जनरल इज नॉट ए फुल टाइम काउंसलर फॉर गवर्नमेंट सो ही इज नॉट फॉल अंडर द कैटेगरी ऑफ द गवर्नमेंट सर्वेंट तो सेति पई तांकर से प्राइवेट हमर प्रैक्टिस करि परिबे ओके तो जहाँ रोचे कि क्रिमिनाल केस लड़बार अच्छी कि अपॉइंटमेंट डायरेक्टर पोस्ट ऑफर मिलूँ तो से केस तुम कौन हो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तुम परमिशन नवा निहाती दरकार इन एडिशन देयर आर अदर लॉ ऑफिसर ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तो अटॉर्नी जनरल सांगे आमर कौन ना सॉलिसिटर जनरल जन रही एडिशनल सॉलिसिटर जनरल रे तो ये कौन करेंगे ना दे आसीस्ट द अटॉर्नी जनरल इन फुलफिलमेंट ऑफ हिज ऑफिशियल रिस्पांसिबिलिटी तुम भाव एम आसीस्ट करेंगे हेल्प करेंगे ऑफिशियल ड्यूटी डिस्चार्ज करेंगे इट शुड बी नोटेड दैट द ऑफिस ऑफ एजी केवल अटॉर्नी जनरल आम कॉन्स्टिट्यूशन मेंशन अच्छी तो जो आर्टिकल जो 76 डज नॉट मेंशन अबाउट सॉलिसिटर जनरल और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल सो अटॉर्नी जनरल इज नॉट ए मेंबर ऑफ सेंट्रल कैबिनेट ही इज ए सेपरेट देर इज ए सेपरेट लॉ मिनिस्टर इन द सेंट्रल कैबिनेट टू लुक आफ्टर द लीगल मैटर ये गोटे लॉयर हिसाब से गवर्नमेंट लॉयर हिसाब से ये काम करेंगे मैंने तुम तो जहाँ तो लॉयर हिसाब से तुम हाइएस्ट तुम नॉलेज अच्छी तुम अलग केस गुड़ा भी लड़ी पार प्राइवेट केस तुम लड़ी पार मैंने ये कर किंतु गवर्नमेंट परमिशन रे तुमको रेस्ट्रिक्शन करा जीवन जे तुम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मैंने अलग किसी कर पार ओके सर सेकंड पॉइंट को पॉइंट He should not advise to advise or hold a brief in case in which he is called upon to advise or appear in the government of India. तो धर जन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अगेंस्ट रे केस करिछि तमे से लोक को हेल्प करिवनी रादर देन हमर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अगेंस्ट रे तमे ही शुड नॉट एडवाइस और होल्ड ए ब्रीफ इन केस इन व्हिच ही इज कॉल्ड अपन टू एडवाइस और टू अपीयर फॉर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तुमको एडवाइस तुमर दिज अच्छा पार्टी जड़े गवर्नमेंट अगेंस्ट रे केस कर आज जड़े केस करवा लोक तुम से केस करवा लोक को हेल्प कर नहीं ना तुम गवर्नमेंट को कमी बंचा ट्राए कर डिफेंड करने को ट्राए कर ओके ठीक अच्छे लेट मी समराइज कौन कौन आम चैप्टर रहा ओके मत चार सेक्शन में कह पचारूँ तुम मत चार सेक्शन में कह ओपन करवानी ओके रेकर्डिंग कथा छाड़ी दियो रेकर्डिंग मुझे करुच्छे ओके रेकर्डिंग कथा छाड़ी दियो हूँ भी ओके तो आम कौन रोच नंबर पूरा आउ थे पूरा टोटल चैप्टर तुमको कहीदे ओके जस्ट लिसन मुझे कहबी एति मन रख परीक्षा जहाँ भी पढ़ा आम एवं क्वेश्चन करवा जस्ट लिसन इट प्रॉपर्ली जहाँ भी क्वेश्चन पढ़ा तुम ओके तो प्रथम मुझे कौन कहली अटॉर्नी जनरल हि इज द हाइएस्ट लॉ ऑफिसर ऑफ द कंट्री आम कहली केत नंबर आर्टिकल मुझे कहली चार सेक्शन में समस्त को फैंटास्टिक ओके तो मुझे कहली आर्टिकल 76 वेरी गुड ओके तो आर्टिकल 76 होमर जो अटॉर्नी जनरल तो जो अटॉर्नी जनरल रही अपॉइंटमेंट किए दौंट प्रेसिडेंट वेरी गुड तो प्रेसिडेंट आम अपॉइंटमेंट दौंट आउर जड़े आम जड़े अटॉर्नी जनरल रहा कौन आम क्वालिफिकेशन रहा दरकार ना ही शुड बी ए जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट रहा दरकार जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट तो जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट हाँ कहे तुम कौन दरकार आईदर तुम कौन कर ना तुम पांच वर्ष आजे जज ऑफ द हाई कोर्ट हिसाब से काम कर 10 वर्ष एडवोकेट हिसाब से काम कर एमिनेंट जुरिस्ट हो इंडिया सिटीजन हो वेरी गुड फैंटास्टिक अच्छा तुम जदि तुम ये अटॉर्नी जनरल को बाहर करने किए बाहर करती अटॉर्नी जनरल को प्रेसिडेंट आम बाहर करती ओके सो ही होल्ड द ऑफिस ड्यूरिंग द प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट ओके रेजिग्नेशन देले भी हमर कहा को देबे प्रेसिडेंट को देबे अच्छा तंकर मेन काम हैला कोनो ना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रे जेहेतु हाईएस्ट लॉ ऑफिसर तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को डिफेंड करिवे तो केमिति डिफेंड करिवे जदी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अगेंस्ट रे के केस कला
कौन सी धर हाईकोर्ट रे केस कला कि सुप्रीम कोर्ट रे केस कला तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को किए डिपेंड करिवे ना हमरे अटॉर्नी जनरल डिपेंड करिवे ना नहीं तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को इन ऑल केसेस वेयर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एगेंस्ट कौन सी लॉ माने किसी जो केस हो तो सी कौन करेंगे ना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को डिफेंड करेंगे एज ए हाईएस्ट लॉ ऑफिसर ऑफ द कंट्री किंबा प्रेसिडेंट को सपोज आमर कौन सी लॉ रिलेटेड डाउट आसूँ सुप्रीम कोर्ट रो एडवाइस नाक चाहते तो गवर्नमेंट ऑफ जो सुप्रीम कोर्ट को आमर जो प्रेसिडेंट कर रिक्वेस्ट नहीं कि जी प्लस मुझको कहली जे तांकर राइट्स अच्छी तुम पार्लियामेंट रे ठिया कौन सी बोथ हाउस ऑफ द पार्लियामेंट लोकसभा राज्यसभा ठिया कहीपरेंगे सी कौन करें तुम डिस्कशन डिबेट रे भाग नहीं पारे बी ए मेंबर ऑफ आइदर हाउस ऑफ द पार्लियामेंट बट विदाउट वोटिंग राइट वोटिंग राइट आम रही ओके तापर आउ लिमिटेशन आम कौन कहले ना सी आम कौन ना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अगेंस्ट रे किछ हमर ब्रीफ करबेनि कौन सी क्रिमिनल जो केस को आमर डिफेंड करने जदि करेंगे तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया परमिशन नहीं करेंगे किंबा कौन सी जदि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर मेंबर होती तो तार भी आम कौन हो ना तुम गवर्नमेंट विदाउट गवर्नमेंट परमिशन कौन सी ऑफर से एक्सेप्ट करें ना ओके तो ये आम बुझे तो आपको हेल्प करने आउ दु जन अच्छा गोटे सॉलिसिटर जनरल आउ गोटे एडिशनल सॉलिसिटर जनरल एतिक जदि तुम मन रखिल परीक्षा जहाँ क्वेश्चन पड़ एनी क्वेश्चन एनी एग्जाम ओके सर इमान को गवर्नमेंट पई लड़ी परबे नि कोर्ट रे गवर्नमेंट पई आ के लॉयर लड़ी परबे नि गवर्नमेंट पई इमान को छाड़ देले इमान को छाड़ देले इमान को तो सेहि पई ही रखा जाय छे जे गवर्नमेंट को डिफेंड करिया गवर्नमेंट कहा को रखिबो ना जे कि बेस्ट लॉ पर जार नॉलेज अछि तो जी आम अटर्नी जेनेल होती तुम भाव जो सुप्रीम कोर्ट रा जज रहा क्वालिफिकेशन सेम क्वालिफिकेशन ताने इज इक्वालेंट टू ए जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट तेणु जज मानक डिफेंड करने से जज लेवल जन नलेज थी दरकार तो कहीं जब जो बेटर लड़ी पार तो न रखी कहीं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रखी सी बेस्ट सर ये गोटे अच्छे कन्वेंशनली ही रिजाइन्स व्हेन गवर्नमेंट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर रिजाइन्स और इज रिप्लेस्ड एंड ही इज अपॉइंटेड ऑन इट्स एडवाइस कहा एडवाइस है सर ना जेहेतु हमरा कोन ना हमरा गवर्नमेंट रिप्रेजेंट करै छी कैबिनेट मिनिस्टर आंकु अटॉर्नी जनरल को अपॉइंटमेंट करै छी तो डेफिनेटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को डिफेंड करिया पई सपोज आउ गोटे गवर्नमेंट आमर आसिला बे कांग्रेस जो बीजेपी रा गवर्नमेंट अछि मे बी कांग्रेस रा गवर्नमेंट आसिला तो सी तांको लोक को अपॉइंटमेंट देबे तांकर जे बेस्ट से भाबु छथिं तो तांकु से अटॉर्नी जनरल हिसाब से रखिए बोले ओके तो सीए तांकु लिखिबे तो सेति पई तो जेते बेले गोटे गवर्नमेंट भांगी जाए जेहेतु गोटे गवर्नमेंट तांकु अपॉइंटमेंट दे थाए तो जेते बेले गवर्नमेंट भांगी जीव ऑटोमेटिक तांकर कोन हबो ना जे नुवा गवर्नमेंट आसिबो कारण तांकर किछि सिक्युरिटी ऑफ टेन्योर नै प्रेसिडेंट चाहिले तांकु बाहर करि परिबे तो प्रेसिडेंट जदि चाहिले बाहर करिबे कहा एडवाइस रे बाहर करंती ना काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हेडेड बाय प्राइम मिनिस्टर तो प्राइम मिनिस्टर चाहिबे जे तांकर जोडे खास लोक रहंतु बोली ओके सर वोटिंग राइट अथॉरिटी के रिपोर्ट वोटिंग राइट माने होची को माने वोट दे परिबे पार्लियामेंट रे पार्लियामेंट रे जो माने मेंबर हेथिबे तमे लोकसभा रा मेंबर तेनु लोकसभा रे जतले गोडे बिल टे पास हबो तो ताहले तुम से लोकसभा जितने पास हो तो लोकसभा तुम भोट देपर सिमिलरली राज्यसभा जन मेंबर तो राज्यसभा जितने भोटिंग होती बिल उपरे तो राज्यसभा मेंबर आम भोट देपर मुझे मनमोहन सिंह आम प्राइम मिनिस्टर थे राज्यसभा तो लोकसभा जितने गोटे बिल पास हो क्यान मनमोहन सिंह भोट इन लोकसभा ये सर नो नो कहीं कारण सी राज्यसभा को बिलंग कर तेणु राज्यसभा जो बिलटा पास हे सी से भोट देवे तेणु तुम्हें जो हाउस रही हाउस तुम जिते कौन बिल पास हे तो सी आम भोटिंग देवे तो आम अटर्नी जेनेल कौन हाउस तो मेम्बर नुहत सी लोक तो आम इलेक्टेड कर पठे ना तो सी कौन करेंगे ना भोटिंग राइट छड़ा ओके अदर जोटा कि ठिया कह डिस्कसन डिबेट्रे भाग नवा ये कह फाइनाली भोटिंगटा हूँ सब मेन ना ना गोटे बिलटा पास हे ना ना भोटिंग डिपेंड करदी ताफर भोट दिहला अधिक लोक दे मेजोरीटे पास होगा बिल है बिलटा आक्ट होगा कि लगला ता जदि ता फर्रे आमर ता एगेस्ट बहुत लोक देखा रिजेक्ट हो तो से हूँ भोटिंग रईट
ଆମର ତାଙ୍କର ଭୋଟିଂ ରାଇଟ୍ ଛଡ଼ା ଆଉ ସବୁ ତାଙ୍କର ଓକେ ତ ଅନ୍ୟ ଗୁଡ଼ାକ ଆମର ରହୁଛି ଯୋଉ ଆର୍ଟିକଲ 143 ଅଣ୍ଡରରେ ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ मीडियम हिसाब से काम करे मीडिएटर हिसाब से काम करियो जे ये हमर प्रेसिडेंट का रिक्वेस्ट आने की सुप्रीम कोर्ट रे पहुंचे हेलो सर सर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रे आज पजन जतेटा भी केस है जी सब गुडा कोन अटॉर्नी जनरल ही लड़ी छन जी नहीं देखो जदी इंटरनेशनल केस है जदी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जदी इंटरनेशनल जमती के हम कहबा इंडिया पाकिस्तान हरि सालवे लड़ुतिले तो विद इन इंडिया भीतर तो जितेबेला हमर हुए हाईएस्ट लॉ ऑफिसर हिसाब रे एंकर जनरल एंकर जो रोल्स रहउछि जे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंट करंती और क्लैरिफिकेशन गवर्नमेंट तरफ रे दियंत ओके ओके सर तो सीधा जो दे आर सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया एंड एडिशनल सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया त मान्यता सर के दी जण आउ जण दी जण लोक थांती जो माने की अटॉर्नी जनरल कुकुडिया तो सब काम करिवेनी तो तांकु आउ दी जण माने तांको तळकु आउ दी जण हमर एक्सपर्ट थांती लॉ एक्सपर्ट जे तांकु हेल्प करिवे ओके तो सॉलिसिटर जो डी सॉलिसिटर जो डी मोनेटाइजेशन ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट रे केस ता चालिस रे तो हमर अटॉर्नी जनरल लड़तो हां डेफिनेटली जदि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को हमर नोटिफिकेशन आसीबो तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तरफ से हमारा अटॉर्नी जनरल ही हमारा क्लारिफिकेशन दिया ओके सो लेट्स गो टू द नेक्स्ट टॉपिक तो जोटा कि हमें ओके एडवोकेट जनरल ऑफ द स्टेट मते कुहा विदाउट माने से टॉपिक को पढ़ी की ओके न पढ़ी की ओके ठीके रही जा मुनी सारी दे सर 5 नंबर गोटे मिनट रही जा मु कहि दिए तब तुम जो डिस्कशन करियो ओके तो हमें जिंदि कहले हाईएस्ट लॉ ऑफिसर ऑफ द कंट्री हमारा किए होछंती अटॉर्नी जनरल सिमिलरली हमारा हाईएस्ट लॉ ऑफिसर ऑफ द स्टेट स्टेट रो हमर हेड माने सबुठो बड़ा लॉयर किए गवर्नमेंट ऑफ लॉयर रो तो ताकु हमें कहंती एडवोकेट जनरल जेमदि कि हमर अटॉर्नी जनरल ले सेंटर रो हेड पूरा देश पई जते बेला हमर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अगेंस्ट रे कोनोसी केस आसीबो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को हमर डिफेंड करिया को किए जेबे ना अटॉर्नी जनरल जेबे सिमिलरली स्टेट अगेंस्ट जदि किछ केस आछुची तो स्टेट को डिफेंड करिया पई हमर जने हाईएस्ट लॉ ऑफिसर ऑफ द स्टेट थांती तो से किए ना हमर एडवोकेट जनरल तो सी जदि हमर हे गले सुप्रीम कोर्ट रो जज पई क्वालिफाइड जहां नॉलेज तांकर कोन थिबे दरकार तो को भलिया तमरो जो ये थिबे दरकार ना हमर हाई कोर्ट रो जज जहां तो तांकर सेम क्वालिफिकेशन दरकार सेठी जदि प्रेसिडेंट तांको अपॉइंटमेंट दउछ ना को के दउथिबे गवर्नर ओके तो सी जेमिति हमर कोन कहले ना जेमिति कि ତାଙ୍କୁ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଯେତେବେଳେ ଚାହିଁବେ ବାହାର କରିପାରିବେ ତାଙ୍କୁ ତ ସେମିତି କିଏ ବାହାର କରିପାରିବେ ଯେତେବେଳେ ଚାହିଁଲେ ଗଭର୍ଣ୍ଣର ବାହାର କରିପାରିବେ ସିଏ ଯେମିତି ଆମେ କହିଲେ ଯେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆର ଏଗେନଷ୍ଟ ଯେତେବେଳେ କେସ୍ ହେବ କୌଣସି କୋର୍ଟରେ ଇଏ ଯାଇକି ଅଡିଏନ୍ସ ମାନେ ଯାଇକି କ'ଣ କରନ୍ତି ନା ଡିଫେଣ୍ଡ କରନ୍ତି ସିମିଲାରଲି ଷ୍ଟେଟ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟରେ କିଏ କେସ୍ କଲେ ଡିଫେଣ୍ଡ କରିବେ ଓକେ ତ ସିମିଲାରଲି ଆମର କ'ଣ କରାହେବ ନା ଯେମିତିକି ଆମର ସେ ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟରେ ଠିଆ ହେଇକି କୌଣସି ହାଉସ୍ରେ ଲୋକସଭା କିମ୍ବା ରାଜ୍ୟସଭାରେ ଠିଆ ହେଇକି କହିପାରିବେ ଟେକ୍ ପାର୍ଟ କରିପାରିବେ ୱିଦାଉଟ୍ ଭୋଟିଂ ରାଇଟ୍ ତ ଇଏ ଆମର ବିଧାନସଭାରେ ସିମିଲାର ରୋଲ୍ସ ଆଉ ରେସ୍ପନ୍ସିବିଲିଟିଜ୍ ରହିବ ନା ନାହିଁ ତୁମେ କୋ ରିଲେଟ୍ କର ସିଏ ସେଣ୍ଟର ଇଏ ଷ୍ଟେଟ୍ ଓକେ ତ କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କର ଭୋଟିଂ ରାଇଟ୍ସ ରହିବନି ସବୁ ଠିଆ ହେଇକି କହିପାରିବେ ମେମ୍ବର ଅଫ୍ କୌଣସି କମିଟିର ମେମ୍ବର ହେଇପାରିବେ ବଟ୍ ୱିଦାଉଟ୍ ଆମର ଭୋଟିଂ ରାଇଟ୍ସ ଆମର ରହିବ ओके तो सेठी हमर 76 नंबर हमर आर्टिकल रहूछि एठी हमर केते नंबर आर्टिकल रहइबो ना एटा हमर आर्टिकल नंबर 76 हमर रहइबो आर्टिकल नंबर बुझि पल्ला सर केते सर 76 तो सर सेंटर रे सेंटर एठी 165 160 ओके तो माने रखिबो हमें कहले ना जज ऑफ द हाई कोर्ट तो जज अफ द हाईकोर्ट हेल्प हाबाक तुम बर्तमान आम कौन मुझे तुमको कहीदेज ओके जे आम यहाँ कन्स्टिट्यूशन के नंबर आर्टिकल रहा ना आर्टिकल 165 रोके सो हि हाज प्रोभाइडेड द अफिस् अफ दर 165 कौन ना अफिस् अफ द आडभकेट जेनेल अफ द स्टेट हि इज द हाएस्ट ल अफिसर अफ द स्टेट जमीक आम आटर्नी जेनेल है हाएस्ट ल अफिसर अफ द कंट्री आम आडभकेट जेनेल है हाएस्ट ल अफिसर अफ द स्टेट सो करेस्पोंडिंग टू सिमिलर रोल जोटा कि अटॉर्नी जनरल सेंटर पे करछंती ये स्टेट पे करछंती तो आंकर अपॉइंटमेंट किए केमिति हुए ना एडवोकेट जनरल अपॉइंटेड बाय गवर्नर तो गवर्नर काहा को अपॉइंटमेंट करिवे कोन क्वालिफिकेशन थिबा दरकार ना गोटे लोक जे कि ही मस्ट बी ए पर्सन हु शुड बी क्वालिफाइड टू ए जज ऑफ हाई कोर्ट ताले हाई कोर्ट रो जज हबा पे तमरा कोन दरकार ना तमे गोटे सिटीजन ऑफ इंडिया हेतिबो कोनोसी जुडिशियल ऑफिस तमे 10 वर्ष होल्ड करिथिबा किंबा हाई कोर्ट रे
आडभोकेट हिसाब से 10 वर्ष काम करके ओके गोटे हाईकोर्टर जज हाँपी आम कौन कह आग प्रथम सुप्रीमकोर्टर जज हाँप कौन कही ना सिटीजन ऑफ इंडिया होता दरकार प्रथम ओके सिटीजन ऑफ इंडिया 5 इयर्स जज हिसाब से ओके 5 इयर्स जज हिसाब से कम कर 10 इयर्स आडभोकेट हिसाब से कम कर ओके तो यहाँ कौपाई ना अटर्नी जेनेल आमर एटा दरकार ए 5 इयर जज आउ 10 इयर आडभोकेट कौटी ना दीटा तुम हाईकोर्ट्रे तुम जज होके कि हाईकोर्ट्रे आडभोकेट हिसाब से कम कर हाईकोर्टर गोटे जज हाँपी कौन दरकार ओके हाईकोर्टर जज हाँपी तुम्हें कौन सी जुडिशियल ऑफिस 10 वर्ष मैंने तुम धर सबर्डिनेट कोर्ट अच्छी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट अच्छे से भी तुम 10 वर्ष जब आम पोजिशन अच सो 10 इयर्स गोटे जुडिशियल ऑफिस तुम होल्ड कर ओके किंबा 10 वर्ष आडभोकेट हिसाब से कम जमी कर जोटा कि सुप्रीमकोर्टर जज पे 10 इयर्स आडभोकेट हिसाब से कम करके हाईकोर्ट्रे तुम हाईकोर्टर जज हो पार तो गोटे हाईकोर्टर जज हाँपी जहाँ तुम रिक्वायरमेंट आउ जहाँ भी आम कंडीशन ई सुड भी क्वालिफाइड टू दैट तुमको कौन ना आम अटर्नी जनरल जो आडभोकेट जनरल हिसाब से अपॉइंटमेंट करा जाए ओके तो सेठी भी तांकर जो ऑफिस जो आमर थिला जो टर्म ऑफ ऑफिस जे केते वर्ष पई रहिबे सेटा जेंती आमर कॉन्स्टिट्यूशन रे फिक्स नाही तो एठी भी अंक पई भी फिक्स नाही को ग्राउंड रे भी बाहर करा हबो सेटा भी मेंशन नाही तो होल्ड द प्लेजर ऑफ द गवर्नर सेठी जेंती आमर प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट थिला एठी आमर प्लेजर ऑफ गवर्नर तो गवर्नर जतबेले चाहिबे तांको बाहर करि परिबे ओके तो गवर्नर तांको कोनोसी भी टाइम रे आमर बाहर करिबे आ जदी रेजिग्नेशन देबे सेठी आमर प्रेसिडेंट को रेजिग्नेशन दउतले एठी आमर गवर्नर भी रेजिग्नेशन दे देबे ओके तापर आमर कौन हो ना तमर तांकर फंक्शन कौन सेम फंक्शन तो जितेबेले आमर टू एडवाइज द गवर्नमेंट ऑफ स्टेट अपन सर्च लीगल मैटर जोटा एटा सेंटर थिला एटा आमर रिप्लेस कर दबो कोठी ना स्टेट रे रिप्लेस कर दबो सेठी सेंटर को एडवाइस दउथले एठी स्टेट को एडवाइस देबे जहाँ सेठी आमर तांको प्रेसिडेंट जहाँ काम देबे करथुले लीगल रिलेटेड तो एठी आमर कौन ना टू परफॉर्म सर्च अदर ड्यूटी ऑफ लीगल कैरेक्टर दैट इज असाइन टू हिम बाय गवर्नर तो सेठी प्रेसिडेंट तांको जहाँ कहते कहते एठी गवर्नर जहाँ कहे करेंगे ओके तो ऑन हिज ऑफिशियल ड्यूटी तुम्हें कौन कर ना आडवोकेट जनरल इज एंटाइटल टू अपीयर बिफोर एनी कोर्ट विद इन द स्टेट स्टेट भितर जी कोर्ट अच्छी तो सब कोर्ट ये आज ए ऑडियंस हिसाब से आज पार्टिसिपेट करेंगे तो भी अटर्नी जनरल रईट्स भी रईट्स अच्छी टू स्पीक किंबा टू टेक पार्ट इन द प्रोसीडिंग ऑफ बोथ हाउस ऑफ द स्टेट आम विधानसभा विधान परिषद जो डिस्कशन डिबेट हो भाग नहीं पारे तो से जो कौन सी कमिटर मेम्बर भी हो पारे बट विदाउट वोटिंग राइट तो वोटिंग राइट से रही सो ही एंजॉय ऑल द प्रिविलेज एंड इम्यूनिटीज दैट आर अवेलेबल टू द मेम्बर ऑफ द स्टेट लेजिस्लेचर ओके बुझिपाल तो यहाँ हूँ आम कौन ना एडवोकेट जनरल तो अटर्नी जनरल आउ एडवोकेट जनरल तो यहाँ बुझिपाल ना कह कि डाउट रहा सॉरी ये डिस्कनेक्ट हो जाता ओके कौ जाए पढ़ुला आम डिस्कनेक्ट हो गला ओके जस्ट अ मिनट गाइस कर छ क्वालिफिकेशन कोले हाँ आमे कहिले जे आमर आडवोकेट जनरल हला हाईएस्ट लॉ ऑफिसर ऑफ द स्टेट तो आंकु किए अपॉइंटमेंट देबे आंकु अपॉइंटमेंट आमर दियंती गवर्नर सेठी जेमती आमर अटर्नी जनरल हाईएस्ट लॉ ऑफिसर ऑफ द कंट्री ये गले हाईएस्ट लॉ ऑफिसर ऑफ द स्टेट ताको अपॉइंटमेंट किए दियंती गवर्नर तो काहाकु अपॉइंटमेंट देबे ना जीए गोटे लोक जी कि आमर क्वालिफाइड टू बिकम ए जज ऑफ द हाईकोर्ट हाईकोर्टर जज हवा पई जहाँ क्वालिफिकेशन आमर थिला जदि सेटा
ଅଛି ତାହେଲେ ସେ ହେଇପାରିବେ, ମାନେ ଜଣେ ଆଡଭୋକେଟ୍ ଜେନେରାଲ ହେଇପାରିବେ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ହାଇକୋର୍ଟର ଜଜ୍ ହେବା ପାଇଁ କ'ଣ କ୍ୱାଲିଫିକେସନ? ହାଇକୋର୍ଟର ଜଜ୍ ହେବା ପାଇଁ ତୁମେ ମିନିମମ୍ 10 ଇୟର୍ସ କୌଣସି ଜୁଡ଼ିସିଆଲ ଅଫିସ୍ ହୋଲ୍ଡ କରିଥିବ। 10 ଇୟର୍ସ ଜୁଡ଼ିସିଆଲ ଅଫିସ୍ ମାନେ ତୁମେ ଥର ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ କୋର୍ଟରେ ହେଲା, ତୁମର ଓଜେଏସ୍ରେ ଯେଉଁମାନେ ପାଉଛନ୍ତି, ତ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ କୋର୍ଟର ତୁମର ଜଜ୍ ହେଇକି ବସୁଛନ୍ତି କିମ୍ବା ସବର୍ଡିନେଟ୍ କୋର୍ଟର, ତ ଏଇସବୁ କୋର୍ଟରେ ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ଗୋଟେ ଜୁଡ଼ିସିଆଲ ଅଫିସ୍ ହୋଲ୍ଡ କରୁଛ 10 ବର୍ଷ ପାଇଁ, ଦେନ୍ ୟୁ ୱିଲ୍ ବିକମ୍ ଇଲିଜିବୁଲ୍ ଫର୍ ଦ ହାଇକୋର୍ଟ ଜଜ୍। କିମ୍ବା ତୁମେ ଆଡ଼ଭୋକେଟ୍ ହିସାବରେ 10 ବର୍ଷ କାମ କରିଥିବ, ତ ଆଡ଼ଭୋକେଟ୍ ହିସାବରେ ଯଦି 10 ବର୍ଷ କାମ କରିଥିବ ଅର୍ 10 ଇୟର୍ସ କୌଣସି ଜୁଡ଼ିସିଆଲ ଅଫିସ୍ ହୋଲ୍ଡ କରିଥିବ, ଇଣ୍ଡିଆର ସିଟିଜେନ୍ ହେଇଥିବ, ତାହେଲେ ୟୁ ୱିଲ୍ ବିକମ୍ ଇଲିଜିବୁଲ୍ ଫର୍ ଆମର କ'ଣ ନା ଗୋଟେ ହାଇକୋର୍ଟର ଜଜ୍। ତୁମେ ଯଦି ହାଇକୋର୍ଟର ଜଜ୍ ପାଇଁ ଇଲିଜିବୁଲ୍, ତାହେଲେ ଗଭର୍ଣ୍ଣର ତୁମକୁ ଆପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ ଦେଇଦେବେ ଆଜ୍ ଏ ଆଡ଼ଭୋକେଟ୍ ଜେନେରାଲ ଅଫ୍ ଦ ଷ୍ଟେଟ୍। ଓକେ, ତ ତାଙ୍କର କିଛି ସିକ୍ୟୁରିଟି ଅଫ୍ 10 ଇୟର୍ ନାହିଁ, ଯେମିତି ଆମର ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲକୁ ଯେତେବେଳେ ଚାହୁଁଥିଲେ ବାହାର କରିଦେଇପାରିବେ, ସିମିଲାର୍ଲି ଆଡ଼ଭୋକେଟ୍ ଜେନେରାଲଙ୍କୁ ଆମର ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଯେତେବେଳେ ଚାହିଁବେ ବାହାର କରିପାରିବେ। ସୋ ହି ହୋଲ୍ଡ ଦ ଅଫିସ୍ ଡ୍ୟୁରିଂ ପ୍ରିଜର୍ ଅଫ୍ ଦ ଗଭର୍ଣ୍ଣର, ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଯେତେବେଳେ ଚାହିଁବେ ତ ସେ ତାଙ୍କୁ ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲକୁ ବାହାର କରିପାରିବେ। ଓକେ, ତାପରେ ଆମର ଯେମିତି ଆମେ କାମ ଦେଖିଲେ ଯେ କ'ଣ ନା, ତୁମର ଯେଉଁ ଆଡ଼ଭୋକେଟ୍ ଜେନେରାଲ ରହିଲେ, ତ ସେଠି ଯେମିତି ଆମର ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ ସେଣ୍ଟରରେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆକୁ ଆଡ଼ଭାଇସ୍ ଦେଉଥିଲେ, ତ ଇଏ କାହାକୁ ଆଡ଼ଭାଇସ୍ ଦେବେ ନା ଷ୍ଟେଟ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟକୁ ଆଡ଼ଭାଇସ୍ ଦେବେ। ତ ସେଠି ଆମର ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ତାଙ୍କୁ ଯାହା କହୁଥିଲେ କରିବା ପାଇଁ, ତ ଏଠି ଆମର ଗଭର୍ଣ୍ଣର ତାଙ୍କୁ ଯାହା ପରଫର୍ମ କରିବାକୁ କହିବେ କିମ୍ବା କୌଣସି ଯେଉଁ ଲିଗାଲ କ୍ୟାରେକ୍ଟର କିଛି ଡ୍ୟୁଟି ଦେବେ, ଇଏ ତାଙ୍କୁ ଡେଫିନେଟଲି ସେଗୁଡ଼ାକ ପରଫର୍ମ କରିବେ। ଓକେ, ତ ତାଙ୍କର ଅଫିସିଆଲ ଡ୍ୟୁଟିରେ ଆମେ ଦେଖିବା ନା, ଜେନେରାଲି ଆମର ଷ୍ଟେଟ୍ ଭିତରେ ଯେତକ ଆମର କୋର୍ଟ ରହିଲା ସେଠି ଯାଇକି ଆମର ସେ ଆପିୟର ହେଇପାରିବେ, ଟେକ୍ ପାର୍ଟ କରିପାରିବେ, ଦେଖିପାରିବେ। ଆଉ ସିମିଲାର୍ଲି ଯେମିତି ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ ଆମର ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟରେ ଠିଆ ହେଇକି କହିପାରୁଥିଲେ, ଡିସ୍କସନ୍ ଡିବେଟ୍ରେ ଭାଗ ନେଇପାରିବେ, କୌଣସି କମିଟିର ମେମ୍ବର ରହିପାରିବେ ୱିଦାଉଟ୍ ଭୋଟିଂ ରାଇଟ୍, ସିମିଲାର୍ଲି ଏଠି ବି ଆମର ଆଡ଼ଭୋକେଟ୍ ଜେନେରାଲ ଷ୍ଟେଟ୍ରେ କେସ୍ରେ ହି ହାଜ୍ ରାଇଟ୍ ଟୁ ସ୍ପିକ୍, ଟେକ୍ ପାର୍ଟ ଇନ୍ ଦ ପ୍ରୋସିଡିଂ ଅଫ୍ ଦ ବୋଥ୍ ହାଉସ୍ ଅଫ୍ ଦ ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଚର୍, ଯେଉଁ ବିଧାନସଭା ରହୁଛି, ବିଧାନ ପରିଷଦ ରହୁଛି, ସେଥିରେ ସିଏ କହିପାରିବେ, ଟେକ୍ ପାର୍ଟ କରିପାରିବେ, କୌଣସି କମିଟିର ମେମ୍ବର ହୋଇପାରିବେ, ବଟ୍ ୱିଦାଉଟ୍ ଭୋଟିଂ ରାଇଟ୍। ତ ଭୋଟିଂ ରାଇଟ୍ ଛଡ଼ା ଆଉ ସବୁ ତାଙ୍କର ପାୱାର ରହିବ। ସୋ ହି ଏନ୍ଜୟ ଅଲ୍ ଦ ପ୍ରିଭିଲେଜ୍ ଆଣ୍ଡ ଇମ୍ୟୁନିଟିଜ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଆର୍ ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଟୁ ଏ ମେମ୍ବର ଅଫ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଚର୍। ତ ଗୋଟେ MLA ପାଖରେ ଯାହା ପାୱାର, ଗୋଟେ ଆଡ଼ଭୋକେଟ୍ ଜେନେରାଲକୁ ସବୁ ପାୱାର ଆମର ଦିଆଯାଇଛି। ତ ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମର ଆଡ଼ଭୋକେଟ୍ ଜେନେରାଲ, ଯେଉଁଟାକି ଆର୍ଟିକଲ 165ରେ ଆମର ଅଛି। ବୁଝିପାରିଲ ନା କାହାର କିଛି ଡାଉଟ୍ ରହିଲା? ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ ହଁ ରି ଆପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ ହେଇପାରିବ। ଓକେ, ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟରେ ଲେଖାହେଇଛି କି ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଅ ମେମ୍ବର ଅଫ୍ ଦ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ କ୍ୟାବିନେଟ୍ ଆଣ୍ଡ ଦେର ଇଜ୍ ଏ ସେପରେଟ୍ ଲ ମିନିଷ୍ଟର ଇନ୍ ଦ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ କ୍ୟାବିନେଟ୍ ଟୁ ଲୁକ୍ ଆଫ୍ଟର ଦ ଲିଗଲ ମ୍ୟାଟର୍ସ ଆଟ୍ ଦ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଲେଭେଲ। ସାର୍ ଏଇଟା ଟିକେ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ଲ ମିନିଷ୍ଟର ଇଏ ଲ ମିନିଷ୍ଟର ନୁହନ୍ତି, ସେମ୍ କଥା। ଯଦି ଲ ରିଲେଟେଡ୍ କିଛି ଆମର ମାନେ ଗୋଟେ ନୂଆ ଲ ଆସୁଛି, ଇଏ ସେଇଟା କ'ଣ କରନ୍ତି କି ଲଟାକୁ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ କରିବା? ଏଇ କାମ ହେଲା ଯେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଏଗେନଷ୍ଟ ଯଦି କିଏ କେସ୍ ପାସ୍ କଲା, ତ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଯେମିତି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ତ ଗୋଟେ ଲୟର୍କୁ ହିଁ କନ୍ସଲ୍ଟ କରିବ ନା, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ତରଫରୁ ଜଣେ ଲୟର୍ ତ ହିଁ ଫାଇଟ୍ କରିବ ନା, ତୁମେ ଏବେ ଗୋଟେ କେସ୍ ଲଢ଼ିବ, ତ ତୁମ ତରଫରୁ ତ କିଏ ଗୋଟେ ଲୟର୍ ଥିବା ଦରକାର ନା। ତ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ତରଫରୁ ଇଏ ହେଉଛି ଲୟର୍, ଇଏ ହେଉଛନ୍ତି ଆମର ଲୟର୍, ଯିଏକି ଆମର କ'ଣ ହେଉଛି ନା ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ପାଇଁ ଲଢ଼ିବ। ଆଚ୍ଛା, ତାହେଲେ ସାର୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟର ଯଦି ମାନେ ତାଙ୍କର ଭିତରେ ଯଦି କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଥିବ, ତାହେଲେ ଇଏ ତା ପାଇଁ କିଛି କରିପାରିବନି ନା, ଇଏ ଖାଲି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟକୁ ଡିଫେଣ୍ଡ କରିବ ଯେତେବେଳେ। ତ ଜେନେରାଲି ଆମର କ'ଣ ନା, ତମର ଦେଖିବ ମାନେ ସେଥିପାଇଁ ନାହିଁ, ତାଙ୍କର କିଛି ପର୍ଟିକୁଲାର ଟର୍ମ ନାହିଁ, ମେ ବି ବର୍ଷେ ହେଇପାରେ, 2 ବର୍ଷ ହେଇପାରେ, 3 ବର୍ଷ ହେଇପାରେ, 6 ମାସ ହେଇପାରେ, 3 ଦିନ ବି ହେଇପାରେ। ଓକେ, ତେଣୁ ତମର ସିକ୍ୟୁରିଟି ଅଫ୍ 10 ଇୟର୍ ନାହାନ୍ତି। ତାଙ୍କ ପୂର୍ବରୁ ତ 3 ଜଣ ଅଲରେଡ଼ି ଚେଞ୍ଜ ହେଲେ, କେ ଭେନୁଗୋପାଳ ଥିଲେ ବର୍ଷେ 1.5 ବର୍ଷ ପାଇଁ, ତା ପୂର୍ବରୁ ଆମର ଆମର ଏବେ ଆମର ଯେମିତି ଭେଙ୍କଟରମଣ ଅଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ପୂର୍ବରୁ ମୁକୁଲ ରାଉତରେ ଥିଲେ। ତ ଏମାନେ କ'ଣ ନା, ତମର ତାଙ୍କର କିଛି ସିକ୍ୟୁରିଟି ଅଫ୍ 10 ଇୟର୍ ନାହିଁ, ସେ ଯେତେବେଳେ ଚାହିଁବେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ତାଙ୍କୁ ବାହାର କରିପାରିବ।
तो सर एमती ही पारे माने गोटे केस पाई सपोज गवर्नमेंट माने जनों को अटॉर्नी जनरल अपॉइंट कला पुणी गोटे मास दुई मास परे आउ किछि दरकार पले आउ जनों को भी करि परिबो। हां सेमिति केस टू केस बेसिस करि परे बेटा डिपेंड करू छि टोटल माने गवर्नमेंट ऊपर। ओके रिकमेंड के करियो त अटॉर्नी जनरल करिया ना सेइटा पे कहिले हमर सेंटर केस रे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हेडेड बाय प्राइम मिनिस्टर करिवे। स्टेट केस रे आमर काउनसिल ऑफ मिनिस्टर हेडेड बाय चीफ मिनिस्टर करेंगे आसे मैंने क्या करेंगे ना तांकर जे पर्टिकुलर फेवरेट लोक होते लॉ से भावे ये लोक आम लॉ जदि रॉयर हिसाब से रही आमको डिफेंड कर तो आम ओडिशा रे किए आम अच्छा एडवोकेट जनरल महांती सब महांती ना अशोक परिजा अशोक परिजा तो सेटा हमरो तुम्हें देखियो। ओके ठीक अछि तो सर सर जेमति माने धर केतरे केस रे माने जेमति कि धर क्रिमिनल केस तांको ऊपर चालू थाय तो से माने जदि एमपीएम ले जेमति केस रे जो क्रिमिनल केस जदि चालतो ताले से माने से पोजीशन रे बसी परिवेनि तो एमन को ये रे भी सेमति किछि रूल अछि कि आंकनार जदि माने किछि प्रीवियसली केस थिबो सॉर्ट आउट हेनो थिबो तो एमने से पोजीशन रे बसी परिवे कि नाही तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रो तो से अनुसार माने कोन ना से माने सेही अनुसार नेबे ना माने तमरो जो माने ऑलरेडी जदि नार किसी केस पास अछि त से बड़ा लोग को कहि नै बेस सर हां को हेलो सर से जो न्यू एडिशन बुक रे गो पॉलिटिक्स रो से गो 5 माने एक्चुअली जनरल ऑफ इंडिया रे से गो 5.8 करके देखि सर जदि मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस डिपार्टमेंट ऑफ लीगल अफेयर्स रो रेफरेंस देना से माने गवर्नमेंट रो कोनोसी डिपार्टमेंट को एडवाइस दे पाइबे नि म्यूट करो ठीक अच्छे तो आम क्वेश्चन करिबा। ओके तो क्वेश्चन करिबा ओके सो लेट मी अटॉर्नी जनरल पर जहाँ क्वेश्चन पढ़ी आम करवा तुम पाखे पीडीएफ टा तो ना ओके सो लेट सी डायरेक्ट आम यूँ क्वेश्चन देखिए लक्ष्मीकांत मैंने लास्ट आड़ को जोड़ा अच्छे तो सीटा मुझे देखिए जोड़ा क्वेश्चन तुम्हें कह ओके ये क्वेश्चन गोटे पढ़ी आम के ना 2000 ये क्वेश्चन टा पढ़ी ओके कन्सीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट अबाउट अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया हि इज अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हि मस्ट हैव द सेम क्वालिफिकेशन एज रिक्वायर्ड फॉर ए जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट हि मस्ट बी ए आइदर हाउस ऑफ द पार्लियामेंट हि कैन बी रिमूव्ड बाय एन इम्पीचमेंट प्रोसेस तो कौन हबार आंसर वेरी गुड फैंटास्टिक आंसर कौन हम ए हिज करेक्ट आंसर। देख आम कही अटर्नी जनरल केत नंबर आर्टिकल 76 किए आपॉइंट कर प्रेसिडेंट आपॉइंट कर ओके प्रेसिडेंट आपॉइंटमेंट करापर आम कौन तरह क्वालिफिकेशन कौन रहा दरकार ना तुम ना जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट तो ठीक अच्छे जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट मुझे कौन कही 5 years हाईकोर्टर जज होते कि 10 years आमर आडवोकेट हिसाब से हाईकोर्ट रे काम करेंगे। ओके तो यहाँ आउ गोटे एमिनेंट जुरीस्ट होते आउ कि इंडिया सिटीजन इंडियन एमिनेंट जुरीस्ट होते। ओके एमिनेंट जुरीस्ट मैंने कौन लॉ पर भल ज्ञान थी एमिनेंट जुरीस्ट। ओके तो से आम कौन कौन कहे ना
सी आमर जज अफ द सुप्रीमकोर्ट ठीक अच्छे हि मस्ट भी आईदर हाउस अफ द पार्लियामेंट नो लोकसभा कि राज्यसभा से मेम्बर हवा दरकार नहीं इज रिमूव बाय इंपीचमेंट ना ताकि केमी रिमूव करा जाए प्रेसीडेंट जिते चाहिए रिमूव करेंगे प्लेजर अफ द प्रेसीडेंट तो आम कौन हम ना आंसर ए हो वन एंड टू हो करेक्ट आंसर एट दुई हजार आईएएस प्रीलिम क्वेश्चन पड़ी ओके ଏଇଟା ଗୋଟେ ପଡ଼ିଥିଲା ନା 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 ଅଡିଟର ଜେନେରାଲ ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ ପଢ଼ିବା କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ଆଣ୍ଡ ଅଡିଟର ତୁମେ ଖାଲି ଦେଖୁଛି ଯେଉଁଗୁଡ଼ାକ ଆମର ଆଟର୍ଣ୍ଣି ଜେନେରାଲ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଓକେ ତ ସେଗୁଡ଼ାକ କରିବା ତୁମେ ଇଭିନ୍ ଇଫ୍ ଏ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଗୁଡ଼ାକ କରିପାରିବ ଓକେ ଏଇଟା ବି ଗୋଟେ ଆମର କାଲି ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନ୍ ପଢ଼ିଥିଲେ ଦଶ ନମ୍ବର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଏଇଟା କରିଥିଲେ ବୋଧେ ଓକେ ଏଇଟା କେବେର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଥିଲା ଦୁଇ ହଜାର ଦୁଇର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଥିଲା ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନ୍ ଉପରେ ତ କ'ଣ ହେବାର ଆନ୍ସର୍ ଦଶ ନମ୍ବର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ चीफ इलेक्शन कमिशनर अदर इलेक्शन कमिशनर आर एंजॉइंग इक्वल पावर बट रिसीव अनइक्वल सैलरी चीफ इलेक्शन कमिशनर इज एंटाइटल्ड टू द सेम सैलरी एज जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट चीफ इलेक्शन कमिशनर शैल नॉट बी रिमूव्ड फ्रॉम हिज ऑफिस एक्सेप्ट इन द लाइक एंड द ग्राउंड लाइक ए जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट तंकर टेन्योर आमर फाइव इयर्स और फाइव इयर्स फ्रॉम द डेट हि अज्यूम हिज ऑफिस और टिल हि अटेंड द एज ऑफ 62 कोर्ट आमर आर भितर करेक्ट स्टेटमेंट से पचार कौन हम आंसर आ क्वेश्चन टा देखी पारा तो वेरी गुड ओके फैंटास्टिक तमर कौन हम ना देख एटा भूल अच्छी तो आम कह इलेक्शन कमिशनर कार्यकाल केते वर्ष कहते सिक्स इयर्स और 65 65 वर्ष जोटा कि यालियर सिक्स और 65 तो चारि नंबर भूल मैंने यहाँ काटिदेवि यहाँ काटिदेवि ओके तो तापरे इलेक्शन कमिशन तो दुईटा ठीक तो डेफिनेटली दुईटा ठीक अच्छे जे इलेक्शन कमिशन सेम सैलरी आज आमर एज द जज अफ द सुप्रीम कोर्ट चीफ इलेक्शन कमिशन ठीक अच्छे तीन नंबर आमर दुई नंबर एक नंबर भितर देखा तो चीफ इलेक्शन कमिशन को कौ भाया बाहर कराए लाइक ए जज अफ द सुप्रीम कोर्ट अप्रूव्ड मिसबिहेवियर इनकैपासीटी बाहर कराए ओके आज जो फास्ट स्टेटमेंटा अच्छे यहाँ रंग अच्छे कौन पर ना चीफ इलेक्शन कमिशन आम कह टोटाल केतेज तीन जन इलेक्शन कमिशनर रोचे ओके जड़े चीफ इलेक्शन कमिशनर आउ दुईज अदर इलेक्शन कमिशनर रोचे पावर सेम सैलरी भी अनइक्वाल सैलरी जो लिखाई अनइक्वाल नुह दे हाव इक्वाल सैलरी अल्सो तो दे हाव इक्वाल सैलरी इक्वाल पावर तो टोटाल तीन जन आम इलेक्शन कमिशनर रोचे करते आंसर कौन टू एंड थ्री तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी आम जो पढ़ुचे सबू बड़े सबू वर्ष तुम क्वेश्चन आम पढ़ुचे ओके प्रति वर्ष क्वेश्चन पड़ो से तुम एगुडा आम निहाती करिया दरकार ମୋ ଲ୍ୟାପଟପ୍ଟା ଖରାପ ହେଇଛି ତ ସେ PDFଟା ଆମେ ଯେଉଁଟା କରୁଥିଲେ ଆଉ ଗୋଟାକେ ରହିଯାଇଛି ତ ମୁଁ ସେଥିପାଇଁ ଏଇଟା ଟିକେ ଦେଖିଦେଉଛି କେଉଁଠି ଅଛି
तुम्हारे पंचायत राज पढ़ाई है तो ये क्वेश्चन कौन हम इफ ए पंचायत इज डिजल्व इलेक्शन टू बी हेल्ड इन केत दिन भितर आम हवा दरकार कही छस भर हवा दरकार ओके तो यहाँ भी पढ़े हाँ यहाँ गोटे आम क्वेश्चन पढ़ी ओके गोटे आम पढ़ी कनसीडर द फलोईंग स्टेटमेंट द आडभकेट जेनेल अफ स्टेट इज आपइंटेड बाय प्रेसीडेट अफ इंडिया अन् द रेकमेंडेसन अफ गवर्नर अन् द कनसर्न हाईकोर्ट एज ए प्रोभाइडेड सिविल प्रोसीजर कोर्ट हाईकोर्ट हाव ओरिजिनाल अफिलेट एंड आडभाइजर ज्यूरिडिक्शन एट द स्टेट लेवल आ भितर कौटा आम ठीक तो मैं पढ़ा है आम हाईकोर्ट विषय ओके तो फिर भी ओके कौन आडभोकेट जेनेल को तुम जान किए ना तुम गवर्नर अपॉइंटमेंट कर रादर दैन प्रेसिडेंट तो यहाँ भूल अच्छे तो वन भूल बोथ भूल तो टू कि नाइदर फिफ्टी फिफ्टी कौन कह आंसर हम ए भितर कौन हम वेरी गुड डी हम आंसर देख आमर हाईकोर्टर ओके ये जो आडभाइजरी जुडिक्शन आम आर्टिकल के 143 जोटा कि सुप्रीम कोर्टर अच्छी जिते बार ल रिलेटेड किसी डाउट बाहर प्रेसीडेंट आम कौन करेंगे ना सुप्रीम कोर्ट को पचारिपर 143 कि हाईकोर्ट केस किसी ना ओके तो सहीटा नाइदर हो करेक्ट आंसर ओके स्टेट गवर्नमेंट कह हाईकोर्टर आम कौनसी आडभाइजरी ज्यूरिडिक्शन ना पढ़े से पढ़ाई तुम हाईकोर्ट चैप्टर जो पढ़े मुझे पढ़ेबी ताप ओरिडना ओके मुझे पढ़े से पढ़े ओके तो यहाँ गोटे क्वेश्चन आम पड़ी ओके जब पढ़ू आम देखा जे क्वेश्चन पड़ी कनसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कैन तो कौन हम आंसर तो व्हिच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज आर करेक्ट टेक पार्ट इन द प्रोसीडिंग बी ए मेंबर ऑफ लोकसभा स्पीक इन लोकसभा वोट इन लोकसभा कौटा आम करेक्ट आंसर हम देख सी वोटिंग राइट ना ही पढ़ले विदाउट वोटिंग राइट सी आम कौन ना लोकसभा लोकसभा हूँ कि राज्यसभा हूँ बोथ हाउस प्रोसीडिंग भाग नहीं पारे कौन सी कमिटी मेंबर भी हो पारे लोकसभा कहीपर ओके कौन सी कमिटी मेंबर हो पारे विदाउट वोटिंग राइट ओके तो यहाँ आम क्वेश्चन पड़ी ओके तो 2013 आईएएस रो प्रीलिम क्वेश्चन था नेक्स्ट कौन अच्छे अच्छा यहाँ दरकार नहीं अलग क्वेश्चन तुमर यहाँ भी परीक्षा 10 मार्क पड़ता है व्हाट आर द फंक्शन ऑफ अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया ओके तो यहाँ तुम देखो आम ओपीएससी मेन एग्जाम 10 मार्क फंक्शन ऑफ अटॉर्नी जनरल यहाँ पड़ी तुम 10 मार्क क्वेश्चन भी पड़ी तो तापर भी देखो तुम फंक्शन कौन ना तुम्हें कहल जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को एडवाइस दबो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को डिफेंड कर प्रेसीडेंट जिते 143 कौन सी जो लॉ रिलेटेड डाउट रहा से सुप्रीम कोर्ट पाखु को एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शन जाए कि प्रेसिडेंट करो क्वेश्चन को आम रिप्रेजेंट करिवो ओके तो तुम लिखिवो जे आज जो हाईएस्ट लॉ ऑफिसर ऑफ कंट्री कौन सी कोर्ट रे आम विदिन द टेरिटरी ऑफ इंडिया रे ऑडियंस हिसाब से जाइपर ओके तो सब गुड़ाक तुम पॉइंट लिखिपर ठीक अच्छे तो यहाँ आम अटॉर्नी जनरल आम कौन ना तुम रहा
आडभोकेट जनरल ये दुटाक टपिक आम कवर कले सो लेट्स बैक टू आम आम कन्स्टिट्यूशनल बॉडी गुड़ाक करूचे आग ओके सर सीएजी टा पढ़ाएंगे ना कोठे पढ़ाएंगे सर हाँ सीएजी पढ़ाएंगे हेलो सर सर एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट रो फंक्शन गुडा अथॉरिटी के समराइज कर देबे सेटा एडवोकेट जनरल तो भाबो अटॉर्नी जनरल जहा करूसन सेंटर पई स्टेट पई एडवोकेट जनरल सेटा करिवे ओके तो अटॉर्नी सेम जिंस तो सेठी हमर सेंटर रे से हमर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को डिफेंड करिवे गवर्नमेंट ऑफ स्टेट को माने स्टेट गवर्नमेंट को डिफेंड करिवे तो जत बेले ये कोन ना से लोकसभा राज्यसभा रे ठिया की कहि परिवे वोट दे विदाउट वोटिंग राइट तो ये हमर स्टेट रे कहि परिवे तो सी आम पूरा थ्रू आउट इंडिया टेरिटरी भितर जत कोर्ट ऑडियंस ये आम कौन ना तुम जो स्टेट भितर जत कोर्ट रहला तो तार ऑडियंस आम ये परिवे ओके सर थैंक यू सर तुम्हारे रूलिंग पार्टी टेन्योर टा रूलिंग पार्टी पे निर्भर टेन्योर बता कर किसी नहीं हमें कहले तो जत्ती की जहाँ डिसाइड करिवे हमारा प्रेसिडेंट जहाँ डिसाइड करिवे सेटा हम रूलिंग पार्टी हाँ रूलिंग पार्टी मैंने हमारा कौन ना तंकर जी गवर्नमेंट ऑफ द डे थी वो सी जहाँ डिसाइड करिवे रिकमेंड करिवे हमारे प्रेसिडेंट को ओके ओके तो हमें जो सीएजी चैप्टर हमें स्टार्ट करिवा कि सीएजी टा टिके बड़ा चैप्टर अच्छे तो मु नेक्स्ट क्लास रे पढ़ेबी किंतु आज ही तमरा जो डिटेल जो सीएजी ऊपर तो तापर मु कहि दो छी तापर हमें नेक्स्ट क्लास रे ताको डिटेल रे पढ़िबा ओके सीएजी सीएजी हमरा कोन ता फुल फॉर्म हला कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया ठीक है सुनी दियो तापर हमें बुक को जीवा ओके सीएजी हमरा होछनी कोन ना कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ना रही तमे जानि परथुबो कोन करथुबे ऑडिट करथुबे कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ऑडिट करिवे कोन ऑडिट करिवे तो गवर्नमेंट रो जेतको अकाउंट्स रहिला तो सब उडा को हमरा ऑडिट करिवे किए ना हमरा ई कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल हमरा ऑडिट करिवे तो गवर्नमेंट रो को अकाउंट्स उडा को रहिला तमरा सुनिचे हमें गवर्नमेंट रो हमरा तीनटा फंड अछि ओटेला कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया ओटेला कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया आ ओटेला हमरा पब्लिक अकाउंट फंड ऑफ इंडिया कंटिजेंसी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया माने कोन जेतक पैसा गवर्नमेंट को आसुचि थ्रू टैक्स कलेक्शन हो तमे टैक्स दोछ ना डायरेक्ट टैक्स तमे इनकम टैक्स रु किछ टैक्स कटुचि तमे इनडायरेक्ट टैक्स दोछ जोटा कि हमर जीएसटी कहुछ सेटा टैक्स दोछ तमरो किछ लोन आसिला कोनोसी सपोज हमर एयर इंडिया बे बिकी देला गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जदि बिकी देला हमर टाटा किनला तो जहाँ भी पैसा आसुचि सब तक हमर कोठी रहे ना कंट्रोलेटेड फंड ऑफ इंडिया रे रहे सिमिलरली तुम्हारे आउ गोटे फंड थाए कंटीजेन्सी फंड जदि किसी आपातकालीन सिचुएसन है बन्या बात्या मरुड़ी कि आर्थिक किसी भी होगा तो सही गोटे फंड रे पैसा थाए से ही उठा है कि हमारे खर्च कराई था टेम्पोरारी पर्पज पर आमर पार्लियामेंटर आप्रुवाल नहीं कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया पैसा उठे कि सेठी रखा जाए ओके तो आम कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया किसी पैसा जो खर्च कराऊ कि जो केते कौन आसी सिमिलरली कंटीजेंसी फंड ऑफ इंडिया जहाँ रहा सिमिलरली पब्लिक अकाउंट फंड रे जहाँ रहा ये सब गुड़ाक आम कौन कर ना ये एग्जामिन ऑडिट कर गवर्नमेंट रेतक पब्लिक सेक्टर कंपनी अच्छी जमीक आम कहले आम एनटीपीसी है आमर राउरकेला स्टील प्लांट सेल है किंबा आमर इंडियन ऑयल है जितेक गवर्नमेंट कंपनी अच्छी तो ताको ऑडिट कर वेदर यहाँ आमर कौन प्रॉफिट रे चली लॉस रे चली तार अकाउंट्स गुड़ाक आम ऑडिट कर ओके तो सिमिलरली ये कौन कर ना तुम जितेक स्टेट गवर्नमेंट अकाउंट्स गुड़ाक जमीक आम सेंटर रहा तीन टा कंसोलिडेटेड फंड कंटीजेंसी फंड आ पब्लिक अकाउंट फंड सिमिलरली स्टेट भी आम तीन टा फंड थाए कंटीजेंसी फंड ऑफ स्टेट कंसोलिडेटेड फंड ऑफ द स्टेट ओके तो एमती तीन टाक पब्लिक अकाउंट तो ये तीन टाक स्टेट गवर्नमेंट भी अकाउंट्स गुड़ाक ये एग्जामिन कर एग्जामिन कलापर ये कौन कर रिपोर्ट तैयारी कर देख रियली जो गवर्नमेंट एथिरे किसी घोटाला होना ना ओके आउ गवर्नमेंट जहाँ भी रिपोर्ट दब तो गवर्नमेंट को एक्सपोज कला भाया थी आम कह जे आम कांग्रेस सरकार कहीं भांगा सेकेंड टर्म मनमोहन सिंह गवर्नमेंट कारण इट इज सीएजी और कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल जो ऑडिट करा गला कहगला जे
ତାଙ୍କର 2G ସ୍କ୍ୟାମ୍ କରିଛନ୍ତି ମାନେ ଯେତେବେଳେ 2G ସ୍ପେକ୍ଟ୍ରମ୍ ଯେଉଁ ଆମର ଆଜି 5G ଆସୁଛି ତ ସେତେବେଳେ 2G ଥିଲା 2G ଯେଉଁ ଆମର ଆଲୋକେସନ୍ ହେଇଥିଲା ତ ସେଇଥିରେ 1,76,000 କ୍ରୋର୍ର ଘୋଟାଲା ହେଇଛି ବୋଲି ଆମର CAG ରିପୋର୍ଟରେ ଏଇଟା ପବ୍ଲିଶ କରାଗଲା ସିମିଲାର୍ଲି ଆମର ଯେଉଁ କୋଲ୍ ଆବଣ୍ଟନ ଆମର ହେଉଛି କୋଇଲା ଖଣି ପାଇଁ ଆମର ଡିଫରେଣ୍ଟ ଏରିଆ ଯେଉଁ ଆବଣ୍ଟନ ହେଉଛି ତ ସେଥିରେ 1,00,000 କ୍ରୋର୍ ଆମର ଘୋଟାଲା ହେଇଛି ବୋଲି ଆମର CAG ରିପୋର୍ଟରେ ଅଡିଟ୍ ପରେ ଜଣାପଡ଼ିଲା ତ ଯେତେବେଳେ ତ ଜଣାପଡ଼ିଲା ତ ଲୋକଙ୍କ ଲୋଚନକୁ ଯେତେବେଳେ ଏକ୍ସପୋଜ୍ କଲେ ଆଉ ରିପୋର୍ଟରେ ଦେଲେ ତ ଲୋକମାନେ ଜାଣିଲେ 2014ରେ ଆମର ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଚେଞ୍ଜ ହେଲା ତ କରପ୍ସନ୍ ୱାନ୍ ଅଫ୍ ଦ ମେଜର୍ କଜ୍ ଅଫ୍ ଡିକ୍ଲାଇନ୍ ଅଫ୍ ଦ ସେକେଣ୍ଡ ଟର୍ମ ଅଫ୍ କଂଗ୍ରେସ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ତ ଯେଉଁଟା କୋଲଗେଟ୍ ସ୍କାମ୍ ହେଉ କି 2G ସ୍କାମ୍ ହେଉ କି ଯାହା ବି ହେଉ ତ ସେଇଥିରେ ଆମର ତାଙ୍କର ସେଇଥିପାଇଁ ଆମର ତାଙ୍କର ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଭାଙ୍ଗିଗଲା ଆଉ ଯେଉଁ ସେକେଣ୍ଡ ଆମର BJP ସରକାର ଆମର ଆସିଲା ତ ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଆମର ବଡି ରହୁଛି CAG ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଆମେ ତାକୁ କହେ ଗାର୍ଡିଆନ୍ ଅଫ୍ ଦ ପବ୍ଲିକ୍ ପର୍ସ ଯେ ଆମର ପଇସାଟା ଠିକ୍ରେ ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଇଛି ନା ନାହିଁ ଯାହା ପଇସା ଆସିଲା ଠିକ୍ରେ କଲେକ୍ସନ୍ ହେଇଛି ନା ନାହିଁ କିମ୍ବା କିଛି କରପ୍ସନ୍ ହେଇଛି ନା ନାହିଁ ତା'ର ଟୋଟାଲ୍ ଲେଖାଜୋଖା ଅଡିଟ୍ କିଏ କରେ ନା ଏ କଣ୍ଟ୍ରୋଲର୍ ଆଣ୍ଡ ଅଡିଟର୍ ଜେନେରାଲ୍ ସେଥିପାଇଁ ଆମର କୁହାଯାଏ ଯେ ଏଇଟା ଗୋଟେ ବୁଲୱାର୍କ ଅଫ୍ ଆମର ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ଡେମୋକ୍ରାସି କାହିଁକି ନା ଆମର ଯେମିତିକି ଆମେ କହିବା ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନ୍ ଗୋଟେ ଯିଏକି ଫ୍ରି ଆଣ୍ଡ ଫେୟାର୍ ଇଲେକ୍ସନ୍ କରୁଛି ଗୋଟେ ଆମେ କହିବା ଯେ UPSC ଯିଏକି ଆମର କ'ଣ କରୁଛି ନା ମେରିଟ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଅନୁସାରେ ଆମକୁ ଅଫିସରମାନଙ୍କୁ ଦେଉଛି ସିମିଲାର୍ଲି ଆମର ACAG ଯେ ଠିକ୍ରେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟର ପଇସାଟା ୟୁଟିଲାଇଜ୍ ହେଇଛି ନା ନାହିଁ ଯାହା ରେଭିନ୍ୟୁ କଲେକ୍ସନ୍ ହେଲା ପ୍ରପର୍ ତା'ର ଲେଖାଯୋଖା ଅଡିଟ୍ କରିକି ଆମର ରିପୋର୍ଟଟା ଇଏ ବନେଇକି ଦେବ ଆଚ୍ଛା ଆମେ କହିବା ଯେ ଏଇ CAG ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଜାଣିଲେ ଯେ CAG ର ଏମିତି କାମ ଅଛି ବୋଲି କିନ୍ତୁ CAG ଯେଉଁ ଆମେ କହିଲେ ଗାର୍ଡିଆନ୍ ଅଫ୍ ପବ୍ଲିକ୍ ୱାର୍କ ମାନେ ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ବଡି ଓକେ ତ ଆମେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ବଡି ବୁଲୱାର୍କ ମାନେ ହେଉଛି ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ପିଲାର ଓକେ ତ ଆମେ ତାପରେ ଆମର କ'ଣ ହେଉଛି ତମର ଆମର ଯେଉଁ CAG ରହିଲେ ତ CAG ଆମର ବର୍ତ୍ତମାନ ଓଡ଼ିଶାର ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ପାଇଁ ଜଣେ ମାନେ ଓଡ଼ିଆ ହେଇଛନ୍ତି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ପାଇଁ ଆମର CAG ତାଙ୍କ ନାଁ କ'ଣ ଆମର ମୟୂରଭଞ୍ଜରୁ ବିଲଙ୍ଗ କରୁଛନ୍ତି ଓକେ ତ ଗିରିଶ ଚନ୍ଦ୍ର ମୁର୍ମୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଓଡ଼ିଆ ଯିଏକି ଆମର CAG ହେଇଛନ୍ତି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଓଡ଼ିଆ ଯିଏକି ଆମର ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ହେଇଛନ୍ତି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଓଡ଼ିଆ ଯିଏକି ଆମର ଆମେ କହିପାରିବା ଯେ ସେଣ୍ଟରରେ ଓକେ ଯେଉଁ ମାନେ RBI ର ଗଭର୍ଣ୍ଣର ହେଇଛନ୍ତି ତ ବହୁତ ଓଡ଼ିଆ ଆମର କ୍ୟାବିନେଟ୍ରେ ଆମେ କହିପାରିବା ଯେ ଯେମିତି ଆମର ଏଜୁକେସନ୍ ମିନିଷ୍ଟର ହେଲେ ତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ପୋଜିସନ୍ ଦିଆହେଇଛି ତ ଏଇଭଳିଆ ଆମର କ'ଣ ହେଲେ ନା ତମର ଗିରିଶ ଚନ୍ଦ୍ର ମୁର୍ମୁ ଅଛନ୍ତି CAG ଓକେ ତ CAG ଆପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ କିଏ ଦିଅନ୍ତି CAG ଆପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ ଆମର ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଦିଅନ୍ତି ଓକେ ତ ତାଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟକାଳ କେତେ ବର୍ଷ ନା 6 or 65 ଆମେ ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନ୍ କହିଥିଲେ ନା ନାହିଁ ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନ୍ର ମେମ୍ବର ଚେୟାରମ୍ୟାନଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟକାଳ କେତେ ବର୍ଷ କହିଥିଲେ 6 or 65 ଏ ଦୁଇଟାକ କୋଶ୍ଚିନ୍ ପରୀକ୍ଷାରେ ପଡ଼ିଥିଲା OPSC ଯେଉଁ ପ୍ରିଲିମ୍ରେ ଯେ ଯେଉଁ ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନ୍ ଯେଉଁ ରହିଲା ତା ମେମ୍ବର ଆଉ ଚେୟାରମ୍ୟାନ୍ ତ ତାଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟକାଳ କେତେ ବର୍ଷ 6 or 65 ସିମିଲାର୍ଲି CAG ର ଯେଉଁମାନେ ମେମ୍ବର ରହିଲେ ତାଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟକାଳ କେତେ ବର୍ଷ 6 or 65 ଓକେ ତ ଇଏ ଆମର ରହିଲେ କ'ଣ ନା ଆମେ କହିଲେ ଯେ ମନେ ରଖିବ ଆର୍ଟିକିଲ୍ 148 ହେଉଛି CAG ତାଙ୍କୁ ଗାର୍ଡିଆନ୍ ଅଫ୍ ଦ ପବ୍ଲିକ୍ ପର୍ସ କହନ୍ତି CAGକୁ ଆପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ ଆମର ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଦିଅନ୍ତି ତାଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟକାଳ 6 or 65 ଏଜ୍ ଓକେ ଆଉ CAGଙ୍କର ସିକ୍ୟୁରିଟି ଅଫ୍ ଟେନ୍ୟୁର୍ ଅଛି ଯେମିତି ଆମର କ'ଣ କହିଲେ ଯେଉଁ 3 ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନର ଭିତରୁ ଜଣେ ଆମର ଚିଫ୍ ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନରଙ୍କର ସିକ୍ୟୁରିଟି ଅଫ୍ ଟେନ୍ୟୁର୍ ଥିଲା କ'ଣ ଥିଲା ନା ତାଙ୍କୁ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଯେତେବେଳେ ଚାହିଁବେ ବାହାର କରିପାରିବେନି ତାଙ୍କୁ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଗୋଟେ ପ୍ରୋସିଜିଓର ଅଛି ଲାଇକ୍ ଏ ଜଜ୍ ଅଫ୍ ଦ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟର ଜଜ୍କୁ ବାହାର କରିବାକୁ ହେଲେ କ'ଣ ନା 2 କଣ୍ଡିସନ୍ ଗୋଟେ ହେଲା ପ୍ରୁଭ୍ଡ ମିସ୍ବିହେଭିଅର୍ ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ଇନ୍କାପାସିଟି ଓକେ ପ୍ରୁଭ୍ଡ ହେବା ଦରକାର ତ ସିମିଲାର୍ଲି CAGକୁ ବାହାର କରିବାକୁ ହେଲେ ଲାଇକ୍ ଏ ଜଜ୍ ଅଫ୍ ଦ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ ତ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟର ଜଜ୍ ବାହାରିବା ପାଇଁ ଯାହା କ୍ରାଇଟେରିଆ ତାଙ୍କୁ ଆଉ ଆଜି ଯାଏ ଜାଣିଛ କୌଣସି ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟର ଜଜ୍କୁ ବାହାର କରାଯାଇପାରିନାହିଁ କାହିଁକି ନା ପ୍ରୋସିଜିଓର ଏତେ ଲେଙ୍ଗଦି ଆଉ ଇଜିଲି ବାହାର କରିପାରିବେ ନାହିଁ ଓକେ ତ ସେଇ ପ୍ରୁଭ୍ଡ ମିସ୍ବିହେଭିଅର୍ ଆଉ ଇନ୍କାପାସିଟି ଯେଉଁଥିରେ କି ଆମେ କହିଲେ ଯଦି ଗୋଟେ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟର ଜଜ୍କୁ ତୁମେ ବାହାର କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛ ସପୋଜ୍ ଆମର କାହା ନାଁରେ ସେକ୍ସୁଆଲ୍ ହାରାସମେଣ୍ଟ କେସ୍ ଆସିଲା ଯେମିତିକି ଆମେ ଯେଉଁ ଇଏ କରିଥିଲେ ଯେ ଆଲିଗେସନ୍ ଆସିଲା ରଞ୍ଜନ ଗୋଗୋଇଙ୍କ ନାଁରେ ତାଙ୍କ ସେକ୍ରେଟେରୀ ସେକ୍ସୁଆଲ୍ ହାରାସମେଣ୍ଟର କେସ୍ ଆଣିଥିଲେ କିନ୍ତୁ ତମର କ'ଣ ହେଲା ଯେତେବେଳେ ଆମର ତମେ କହିବ
खाली चार्ज लगेदेले हेनी इट सुड बी प्रूवड हवा दरकार। तो प्रथम तुम लोकसभा कि राज्यसभा इंट्रोड्यूस होगा लोकसभा हेले 50 जन सैन करके देवे कि आम आगे रिमुव करने गोटे रेजल्यूशन पास करापर से कि लोकसभा हेले 100 जन तापर से कौन ना तुम वाइस प्रेसीडेट को राज्यसभा आ प्रेसीडेट को जो आम लोकसभा स्पीकर को आम कौन ना लोकसभा तुम दब आर इच्छा सी आडमिट करेंगे ना ना जमीक रंजन गोगोई का केस रे वेंकैया नायडू कहे मुझे आडमिट करी तो सही तार लाइफ एंड हो गला आगू जीवनी तो जदि भी सी आडमिट कले कौन हम ना गोटे तीन जनिया जो जज कमिटी बस कमिटी आमर कौन कर ना कमिटी आमर कौन कर ना तुमर तांकु एग्जामिन करिवो जे केते दूर सत केते दूर मिछ जदि पाइले ना एटा सत घटना तापर इच हाउस स्पेशल मेजोरीटी पास हालापर तांकु बाहर करा जाय। द प्रोसीजर टा बहुत लेंथी आज जाय के बाहर कर बाहर नांती। ओके तो सेति भाई तांकु बाहर करिवा डिफिकल्ट तांकु कह जे हमरा से जो हमरा तो आमर कौन ना आमर सिक्यूरीटी ऑफ टेन्योर तांकु दिया जाइछि। ओके तो तांकर जो वर्क गुड़ाक आम कौन करवा ना नेक्स्ट क्लास रे पढ़िबा किंतु मु तुमको जेतिक कहिले तुम सेतिक मन रखिब कौन कौन इम्पोर्टेंट पॉइंट रहला ना आमर कॉन्स्टिट्यूशन के नंबर आर्टिकल ना आर्टिकल आमर 148 होछि आमर कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल एटा गोटे इंडिपेंडेंट आउ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी सो ही इज द हेड ऑफ द इंडियन ऑडिट एंड अकाउंट डिपार्टमेंट ताकू गार्डियन ऑफ द पब्लिक पर्स जे ठीक रे आमर जो पैसाटा कलेक्शन हला आम पर्स जहाँ पैसा अच्छे ठीक रे खर्च करुचे ना नहीं कि आमर किसी प्रोब्लेम अच्छी तो टोटल इंडिया फिनान्सील जो सिस्टम रोचे ऑडिट करार दायित्व तो बोथ सेंटर आउ स्टेट रे किए करती ना आमर ये सी ए जी करती। ओके से आमर डॉक्टर बी आर आम्बेदकर ये सी ए जी को कही मोस्ट इम्पोर्टाट अफिस् अंडर कन्स्टिट्यूशन अफ इंडिया एंड इज वन अफ द बुलवार्क इन द डेमोक्राटिक सिस्टम ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जोटा कि आम सुप्रीम कोर्ट रहा इलेक्शन कमिशन यूपीएससी रहा तो ताभिया ये भी गोटे इम्पोर्टाट आमर बॉडी तो आम देखा एम को किए अपॉइंटमेंट करती सी एजी को आम प्रेसिडेंट अपॉइंटमेंट करती। ओके सी अपॉइंटमेंट हो से मैंने कौन ओथ एंड अफर्मेसन करेंगे शपथपाठ करेंगे शपथपाठ आम किए करती प्रेसिडेंट करेंगे। ओके कर सारापर तर कार्यकाल के वर्ष ना कार्यकाल हूँ 6 or 65 हुई जब इज यर तुम्हें जदि 60 वर्ष जॉइन कल ओके 65 वर्ष रिटायर्ड होगल जदि 64 वर्ष जॉइन कल गोटे वर्ष रदि 50 वर्ष जॉइन कल तुम 56 बेलू तुम रिटायर्ड हो कारण 6 वर्ष कम्प्लीट हो जाए। ओके तो कार्यकाल के वर्ष 6 or 65 हुई जब इज यर सी जदि रेजिग्नेशन देवे क्या देवे ना रेजिग्नेशन लेटर आम प्रेसिडेंट को देपारे। ओके तो तुम इजिली आम कौन रिमुव करें रिमुव करा कौन ना लाइक ए जज अफ द सुप्रीम कोर्ट जहाँ आम कंडीशन से ही कंडीशन तुम बाहर कर मैंने प्रूवड मिसबिहेयर किंवा इनकैपासीटी दुईटा कंडीशन तुम सुप्रीम कोर्ट जज को बाहर कराए गोटे प्रूवड मिसबिहेयर आउ इनकैपासीटी। ओके तापरे तांकर आमर इंडिपेंडेंस आम देखा तांको आमे कहले सिक्यूरीटी ऑफ टेन्योर दिया जाइछे जे प्रेसिडेंट जेतेबेले चाहिबे जेंते आमे देखिले अटॉर्नी जनरल को तमे मासे रखिजे बाहर कर दबो तो सीएजी को सेमती बाहर करि परिबनी तो तांको पे प्रॉपर प्रोसीजर अछि तो से प्रोसीजर आमर कोन ना फॉलो करियो पड़िबो तो सेति पे जदि इंडिपेंडेंस आमर काहे के दरकार जदि आमर सेही भलिया तांको पोजीशन रे रखा होछि जदि इंडिपेंडेंस दिया जइबो ताहाले से विदाउट फियर कोनोसी एक्शन नै परिबे। विनोद राय से सी एजी चेयरमैन थे जो सी एजी थे जितेबाला आम मनमोहन सिंह सरकार थिला तो सी ये गवर्नमेंट को एक्सपोज करते से ही गवर्नमेंट आम भांगीगला सी जानते मत गवर्नमेंट किसी करोर मत बाहर कर से स्ट्रंग एक्शन नहीं पारे से तो जहाँफल कि गोटे गवर्नमेंट चेंज हो गला सी एजी रिपोर्ट आसबू गुड़ाक एक्सपोज कला जे आम जो कांग्रेस सरकार एत आम कौन कर। ओके तो सेटा को आम जो ऑडिट रिपोर्ट से मैंने एक्सपोज कले तो से गोटे इम्पोर्टाट बॉडी रोच कौन ना सी एजी जोटा कि आमर जे गोटे एग्जीक्यूटिव मानक गोटे फिनान्सील आडमिनिस्ट्रेसन डायरेक्टली से कौन करकाउंटेबिलिटी आनी पारे। ओके तो आम कह सिक्यूरीटी अफ टेन्योर तक दि जाए। ओके तापर आम कौन हो तुम जहाँ भी आंकर ओके
ହି ଇଜ୍ ନଟ୍ ଇଲିଜିବୁଲ୍ ଫର୍ ଫର୍ଦର୍ ଅଫିସ୍ ଗୋଟେ ଥର ତୁମେ ସି ଏ ଜି ହେଇଗଲ ରିଟାୟାର୍ଡ଼ ହେଇଗଲ ତୁମେ କୌଣସି ଷ୍ଟେଟ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ କିମ୍ବା ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଣ୍ଡର୍ରେ କୌଣସି ଅଫିସ୍ରେ ଆଉ ଚାକିରି କରିପାରିବ ନାହିଁ କାରଣ ମୋର ସିନା ଲୋଭ ଥିଲେ ଆଗକୁ ମୁଁ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟକୁ ଫେଭର୍ ଦେଖେଇବି କି ନାହିଁ ମୁଁ ରିଟାୟାର୍ଡ଼ ହେଇଯାଉଛି ରିଟାୟାର୍ଡ଼ ପରେ ମୋତେ କ'ଣ ଗୋଟେ ଭଲ ପୋଷ୍ଟଟେ ଯଦି ଦେବ ତାହେଲେ ମୁଁ ତୁମକୁ ତୁମ ପାଇଁ ଏଇ କାମଟା କରିଦେବି ମୋର ତ ଲୋଭ ନାହିଁ କାରଣ ମୁଁ ରିଟାୟାର୍ଡ଼ ହେଲା ପରେ ଆଉ କିଛି କରିବାର ନାହିଁ ତ ସେଥିପାଇଁ କ'ଣ ହି ଇଜ୍ ନଟ୍ ଇଲିଜିବୁଲ୍ ଫର୍ ଫର୍ଦର୍ ଅଫିସ୍ ତ ଗୋଟେ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ୍ ଆକ୍ସନ୍ ନେବାର ମାଇଣ୍ଡ ସେଟ୍ ରହିପାରିବ ଆଉ ତାଙ୍କର ସାଲାରୀ ହେଲା ଅଦର୍ ସର୍ଭିସ୍ କଣ୍ଡିସନ୍ ଡିଟର୍ମାଇନ୍ ବାଇ ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟ ହି ସାଲାରୀ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏ ଜଜ୍ ଅଫ୍ ଦ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟର ଜଜ୍ର ଯାହା ସାଲାରୀ ସେ ସେମ୍ ସାଲାରୀ ଆଉ ତୁମର ଜବ୍ରେ ତୁମେ ଥିଲାବେଳେ ତାଙ୍କ ସାଲାରୀ ଫାଲାରୀ ଆଉ କମେଇ ପାରିବନି ଓକେ ୱିଥ୍ ରେସ୍ପେକ୍ଟ ଟୁ ଲିଭ୍ ଅଫ୍ ଆବସେନ୍ସ ପେନ୍ସନ୍ ଏଜ୍ ଅଫ୍ ରିଟାୟାରମେଣ୍ଟ କ୍ୟାନ୍ ବି ଅଲ୍ଟର୍ ଟୁ ହିଜ୍ ଡିସ୍ଆଡ଼ଭାଣ୍ଟେଜ୍ ଆଫ୍ଟର୍ ଆପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ ତ ସେଇଟାକୁ ତୁମେ ଅଲ୍ଟର୍ କରିପାରିବନି ସାଲାରୀ କାଟିଦେବି ଇଏ କରିବି ସେଇଟା କରିପାରିବନି ଓକେ ଓକେ ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନ୍ ଚିଫ୍ ଇଲେକ୍ସନ୍ କମିଶନର ରିଆପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ ସେମ୍ କି ସାର୍ ଏଭଳିଆ ନାହିଁ ତାଙ୍କର ରି ଇଲେକ୍ସନ୍ ଆମର ହେଇପାରୁଛି ଆଙ୍କ କେସ୍ରେ ନୁହେଁ ଓକେ ତାଙ୍କର ହେଇପାରିବ ଓକେ ତାପରେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ହଁ ଅଣ୍ଡର୍ରେ ଯେତେକ ରହିଲା ଆମର ଓଡ଼ିଶାରେ କୁହା ହଉନଥିଲା କି ଖଣି ଦୁର୍ନୀତି ଡାଲି ଦୁର୍ନୀତି ସିଏଜି ରିପୋର୍ଟରେ ଆସିଛି ବୋଲି ଓକେ ସିଏଜି ହିଁ ଆମର କରନ୍ତି ଓକେ କଣ୍ଟ୍ରୋଲର୍ ଆଣ୍ଡ ଅଡିଟର୍ ଜେନେରାଲ୍ କରନ୍ତି ଓକେ ତୁମେ ଭାବନି ସିଏଜି ମାନେ ଖାଲି ଗିରିଶ ଚନ୍ଦ୍ର ମୁର୍ମୁ ବସିକି ସବୁ ଷ୍ଟେଟ୍ ଯାଇକି କରନ୍ତି ଓକେ ତାଙ୍କର ପୁରା ଟୋଟାଲ୍ ଟିମ୍ ଅଛି ଓକେ ତୁମେ ଯେଉଁ ସିଜିଏଲ୍ ପରୀକ୍ଷା ଦେଉଛ ଆକାଉଣ୍ଟସ୍ର ରହୁଛି ତ ଏତେ ତାଙ୍କର ପୁରା ଗୋଟେ ହୋଲ୍ ଟିମ୍ ଅଛି ଓକେ ତ ସିଏ ଆମର କ'ଣ କରନ୍ତି ନା ଜଷ୍ଟ ଆମର ଟପ୍ରେ ରୁହନ୍ତି ଓକେ ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ମନେ ରଖିବ ତାଙ୍କର ଯାହା ବି ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେଟିଭ୍ ଏକ୍ସପେନ୍ସ ରହିଲା ସିଏଜି ଇନକ୍ଲୁଡ଼ିଂ ସାଲାରୀ ଆଲାଉନ୍ସ ପେନ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଏ ପର୍ସନ୍ ସର୍ଭିଂ ଇନ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଅଫିସ୍ ସେ ଅଫିସ୍ରେ ଯେତେ ଲୋକ କାମ କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ସାଲାରୀ ହଉ ପେନ୍ସନ୍ ହଉ ଆଲାଉନ୍ସ ହଉ ଦ୍ୟାଟ୍ ଆର୍ ଚାର୍ଜ ଅପନ୍ ମନେ ରଖିବ କ'ଣ ଚାର୍ଜ ଅପନ୍ ଦ କନ୍ସୋଲିଡେଟେଡ୍ ଫଣ୍ଡ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଯେଉଁଟା ଚାର୍ଜ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର୍ ମୁଁ କ'ଣ କହିଥିଲି ଦେ ଆର୍ ନଟ୍ ସବଜେକ୍ଟେଡ୍ ଟୁ ଦ ଭୋଟ୍ ଅଫ୍ ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟ ତୁମେ ଏବେ ଆଉ ଯାହା ସାଲାରୀ ଆସୁଛି ସେଇଟା କ'ଣ ନା ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟ ଆପ୍ରୁଭ୍ କରୁଛି କି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଆପ୍ରୁଭ୍ କରୁଛି ତାପରେ ଆମର ସେଇଟା ତୁମକୁ କ୍ରେଡ଼ିଟ୍ ହେଉଛି କିନ୍ତୁ ଆଙ୍କର ଯେଉଁଟା ଚାର୍ଜ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର୍ ଥାଏ ଆମର କନ୍ସୋଲିଡେଟେଡ୍ ଫଣ୍ଡ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆରୁ ତା'ର ଆପ୍ରୁଭାଲ୍ ଦରକାର ନାହିଁ ଦେ ଆର୍ ନଟ୍ ସବଜେକ୍ଟେଡ୍ ଟୁ ଭୋଟ୍ ଅଫ୍ ଦ ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟ ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟର ଆପ୍ରୁଭାଲ୍ ଦରକାର ନାହିଁ ତୁମେ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଦେଇପାରିବ ସିମିଲାର୍ଲି ଆମେ କହିଥିଲେ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ କେସ୍ରେ ମନେ ପକାଅ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟର ଯେଉଁମାନେ ଜଜ୍ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କର କିମ୍ବା ତାଙ୍କର ଅଫିସ୍ରେ ଯେଉଁମାନେ କାମ କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ସାଲାରୀ ଆଲାଉନ୍ସ ପେନ୍ସନ୍ ଏଭ୍ରିଥିଙ୍ଗ ଚାର୍ଜ ଅପନ୍ ଦ କନ୍ସୋଲିଡେଟେଡ୍ ଫଣ୍ଡ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଓକେ ତ ଏଥିପାଇଁ ଆଙ୍କର କ'ଣ ହେଉଛି ହ୍ୟାଲୋ ସାର୍ ସାର୍ ଆମର ଯୋଉ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ଅଡିଟ୍ ଆଣ୍ଡ ଆକାଉଣ୍ଟ ସର୍ଭିସ୍ ଅଛି ତ ସେମାନେ କ'ଣ ଡାଇରେକ୍ଟ ରିପୋର୍ଟ କରିପାରିବେ ସିଏଜିଙ୍କୁ ତ ତାଙ୍କ ଅଣ୍ଡରରେ ଆମର ଦେଖ ଅଡିଟ୍ଟା ତାଙ୍କ ଅଣ୍ଡରରେ ଆସୁଛି ଓକେ ଆଗରୁ ଥିଲା ଦୁଇଟା ଯାକ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କରୁଥିଲେ ଆମର କଣ୍ଟ୍ରୋଲର ଅଡିଟ୍ ଆଉ ଯୋଉ ଆକାଉଣ୍ଟ ଦୁଇଟା ଯାକ କିନ୍ତୁ ପରେ ଏଇ ଆକାଉଣ୍ଟସ୍ଟା ପାଇଁ ସେପାରେଟ୍ କରାହେଲା ଏ କେବଳ ଅଡିଟ୍ କରୁଛନ୍ତି ଓକେ ତ ଏମାନେ ଅଡିଟ୍ କରୁଛନ୍ତି ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଦେଖିବା ଯେ କ'ଣ ଇଏ ଆମର କରୁଛନ୍ତି ଅଡିଟ୍ କରୁଛନ୍ତି ତ ଏଇଟା ମୁଁ ତୁମକୁ ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ୍ରେ ପଢ଼େଇବି ଆମେ କହିବା ତୁମକୁ ମୋଟାମୋଟି ମୁଁ କହିଦେଇଛି ଯେଉଁ ତିନିଟା ଯାକ ଆକାଉଣ୍ଟ ରହିଲା ଗୋଟେ କନ୍ସୋଲିଡେଟେଡ୍ ଫଣ୍ଡ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଆଉ ଗୋଟେ ଆମର ଆମର କଣ୍ଟିଜେନ୍ସି ଫଣ୍ଡ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ତ ସିମିଲାର୍ଲି ଆମର ପବ୍ଲିକ୍ ଆକାଉଣ୍ଟ ଫଣ୍ଡ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ତ ଏ ତିନିଟା ଯାକ ରହିଲା ସିମିଲାର୍ଲି ଷ୍ଟେଟ୍ର ଯେଉଁ କନ୍ସୋଲିଡେଟେଡ୍ ଫଣ୍ଡ ଅଫ୍ ଷ୍ଟେଟ୍ ରହିଲା ଆମର ଷ୍ଟେଟ୍ର ଯେଉଁ କଣ୍ଟିଜେନ୍ସି ଫଣ୍ଡ ଆଉ ପବ୍ଲିକ୍ ଆକାଉଣ୍ଟ ରହିଲା ସବୁଗୁଡ଼ାକୁ ହିଁ ଅଡିଟ୍ କରିବେ ଯେତେକ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟର କମ୍ପାନୀ ରହିଲା ପବ୍ଲିକ୍ ସେକ୍ଟର କମ୍ପାନୀ ରହିଲା ମ୍ୟାନୁଫ୍ୟାକ୍ଚରିଂ ପ୍ରଫିଟ୍ ଲସ୍ ଆକାଉଣ୍ଟ ସବୁଗୁଡ଼ା ଷ୍ଟେଟ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଣ୍ଡରରେ ଯାହା ବି ଆମର ରହିଲା ତ ସବୁଗୁଡ଼ାକୁ ଇଏ କ'ଣ କରିବେ ନା ଅଡିଟ୍ କରିବେ ଅଡିଟ୍ କରିକି ରିପୋର୍ଟଟା ଆମର ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟକୁ ଦେବେ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଆମର କ'ଣ କରିବେ ନା ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟରେ ରଖିବେ ଏଇଟା ଡିସ୍କସନ୍ ଡିବେଟ୍ ପାଇଁ ତ ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟ ପଠେଇବ ଆମର ଗୋଟେ ପବ୍ଲିକ୍ ଆକାଉଣ୍ଟ କମିଟି ଅଛି PAC ବୋଲି କହୁଛେ ପବ୍ଲିକ୍ ଆକାଉଣ୍ଟ କମିଟି ତ ସେଇଠିକୁ ପଠେଇବେ ଆଉ ସିଏ ଏ ବହିଟା ପଢ଼ିକି ତାଙ୍କ ରିପୋର୍ଟଟା ପଢ଼ିକି ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟକୁ ଜଣେଇବ ଯେ ଭାଇ କ'ଣ ଏଇଥିରେ ଆମର ଅଡିଟ୍ରେ ବାହାରିଛି କ'ଣ କ'ଣ ଏଥିରେ ଘୋଟାଲା ହେଇଛି କି କ'ଣ କ'ଣ ହେଇଛି ତ ସେମାନେ ପବ୍ଲିକ୍ ଆକାଉଣ୍ଟ କମିଟିଟା ପଢ଼ିକି ତା ଫାଇଣ୍ଡିଂସ୍ ଗୁଡ଼ାକ ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟକୁ ଜଣେଇବ ତ
ଏଇ ଯେଉଁ ଡିଟେଲଡ୍ ଆମେ ତାର ରୋଲ୍ସ ଆଉ ରେସ୍ପନ୍ସିବିଲିଟି ଡ୍ୟୁଟିଜ୍ଟା ଆମେ ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ୍ରେ କରିବା। ଓକେ, ଯେହେତୁ ତୁମର 9ଟାରେ କ୍ଲାସ୍ ଅଛି, ଆମେ ଗିଭିଂ 15 ମିନିଟ୍ସ ବ୍ରେକ୍। ତ ବ୍ରେକ୍ ପରେ ତୁମର ଜିଓଗ୍ରାଫିର କ୍ଲାସ୍ ଅଛି, ଆଇ ଥିଙ୍କ ଦେବରୁ ସାର୍ ନେବେ। ଓକେ, ତେଣୁ 9ଟା ବେଳକୁ ତୁମର ସୋ 15 ମିନିଟ୍ସ ବ୍ରେକ୍ ନିଅ, ତାପରେ ଆମର କ୍ଲାସ୍ ଆମ 9ଟା ବେଳକୁ ପୁଣି ଆଉଥରେ ହେବ। ଓକେ, ହଁ ହଁ, ସିଡ୍ୟୁଲ୍ଟା ମୁଁ ଦେଇଦେବି। ଓକେ, ସିଡ୍ୟୁଲ୍ଟା ମୁଁ ଦେଇଦେଉଛି। ଓକେ, ତ ସେ ଅନୁସାରେ ତୁମେ ଓକେ। ମୋର ଡାଉଟ ଥିଲା ଯେ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ରାଇଟ୍ସ ରେ ଯୋଉ ଇଡବ୍ଲ୍ୟୁଏସ୍ ରିଜର୍ଭେସନ ରେ ସାର ତାର କ୍ରାଇଟେରିଆ ରେ ଗୋଟେ ପଢେଇ ପଢେଇବି। ଓକେ, ତମେ କୋଉ ଗ୍ରୁପ ମାନେ ଗ୍ରୁପ ରେ ଅଛ ଯୋଉଟା ଆମେ ପଢେଇବି ଆଉ ଥରେ, ଯୋଉ ନୂଆ ଗ୍ରୁପ ରେ ପୁରା ଫାଷ୍ଟ ରୁ ପଢେଇବି, ତ ସେତେବେଳେ ଯାହା ଡାଉଟ ଅଛି ତମେ ପଚାରି ଦବ କି ନହେଲେ ମୋତେ ପର୍ସନାଲ କନେକ୍ଟ। ଓକେ ଓକେ ସାର, ହଁ ଠିକ ଅଛି, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଏଭ୍ରିୱାନ ଆଣ୍ଡ ଗୁଡ ନାଇଟ। Thank you. Good night, sir. Thank you so much, sir. Good night, sir. Namaste.